Good evening, students. This is Aditya sir from Gurukul classes. So today we will be starting with our chapter number one, which is gravitation. So this will be for Maharashtra State Board 10th standard students. So this is our first chapter of the syllabus. You see, our new curriculum, the textbook which is based on the new curriculum, is totally made in such a way that it includes the chapters from physics, it includes the chapter from chemistry, also some of the chapters are in biology, but it's included in the science 2 part. So this particular chapter belongs to physics, and we would be learning the details of this chapter. So as you see that the chapter's title is just gravitation. So when we say, what do we mean by gravitation? The thing comes in mind that कोई भी ऑब्जेक्ट अगर हमारे सामने अगर हम देखते हैं, व्हेनेवर एन ऑब्जेक्ट फॉल्स फ्रॉम अबव, इट फॉल्स टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ. वी कैन नॉट से दैट इट इज फॉलोइंग टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ, बट एग्जैक्टली व्हाट हैपेंस इज व्हेन वी सी इट बाय आवर विजन, व्हेन वी सी इट बाय थ्रू आवर आईज. सो व्हाट वी कैन से दैट के दैट ऑब्जेक्ट इज एक्चुअली अट्रैक्टिंग टुवर्ड्स द ग्राउंड, एंड वी अज्यूम दैट दिस इज जस्ट बिकॉज ऑफ द ग्रेविटेशनल फोर्स. And that is correct. But when it was discovered, the time when it was in the, you know, when it was in the process of discovery, so it was not an easy task to discover something. So just like that, gravitation and its discovery is also related to many of the attempts which were made by many different people who were actually working for the discovery of many different kinds of the things which is actually not visible to the human beings. So let's start with this chapter's explanation now. As you can see, the summary of the chapter, you see, we will be discussing about gravitation. What do you mean by gravitation first? Okay. After which, we'll be discussing about the circular motion, centripetal force, which is another kind of new thing which you are seeing. See, if we talk about circular motion, it's not a new thing to us. Circular motion just simply states that if an object is trying to move in a circular path or it follows a circular path. अभी अगर मैं बोलता हूँ करके कि कोई पर्टिकुलर, हम लोग जैसे स्क्वायर होता है, चौक जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, उस चौक के अराउंड अगर आप देखोगे तो कभी ना कभी आपको एक ऐसे जगह दिखाई देगी जो एक सर्कुलर टाइप का होता है, उसकी एक तरफ एक बाउंड्री होती है, और उसी बाउंड्री से जब वो गाड़ी वहां से टर्न लेता है तो टर्न लेके कोई दूसरे वे में जाना चाहता है, तो एक्चुअली में वहां पे सर्कुलर मोशन क्रिएट करता है, तो वो ही सर्कुलर मोशन होता है. ठीक है, ये हमने लोअर स्टैंडर्ड में ऑलरेडी सीखा है. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज केपलर्स लॉ. जॉहान्स केपलर का काफी बड़ा हम लोग बोल सकते हैं करके के कॉन्ट्रीब्यूशन था टुवर्ड्स दिस डिस्कवरी ऑफ द फोर्स. सो उनके लॉज ऑफ प्लानिटरी मोशंस को भी हम ये चैप्टर में इंक्लूड करके हुए देखेंगे. द नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दिस एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी and gravitational force of the earth. So what is acceleration due to gravitational force? What is acceleration due to gravity? ye term hamare liye kafi new hai, ye cheez hum log dekhenge chapter mein. Newton's universal law of gravitation. Guys, this is the important thing. theek hai, jab hum bolte hain na ki gravitation chapter mein hamare liye most important thing kya hai, to sabse important cheez agar hum dekhenge to wo yahi hai. सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है हमारे चैप्टर में वो यही है, इसी के ऊपर पूरा चैप्टर जो है हमारा वो बेस करता है. यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन एक्जैक्टली क्या स्टेट करता है वो चीजें देखेंगे. ठीक है, इसके वेलोसिटी क्या होती है, फ्री फॉल क्या होता है, इसको हम आगे जैसे जैसे हमारा लेक्चर बढ़ेगा, जैसे जैसे हमारा सेशन आगे जाएगा, तो हम वो सारी चीजों को देखेंगे. ठीक है, सो वी विल बी मूविंग टू द नेक्स्ट पॉइंट ऑफ दिस चैप्टर. कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, सो इंट्रोडक्शन टू द चैप्टर नाउ. सो वेन वी से दैट करके कि ग्रेविटेशन एग्जैक्टली क्या होता है, तो हमारे दिमाग में भी वही सवाल आता है कि वॉट इज मीन बाय ग्रेविटी. So gravity, if we say this thing, it is nothing but a kind of force that attracts a body towards the center of the earth or towards any other physical body that is having mass. Or we can say it in this way, that the force of attraction between all the masses in the universe, especially the attraction of the earth's mass for the bodies near its surface. Okay, and that is why we say it as gravity. It is actually, you know, when it was discovered, the thing was कि gravitational force के बारे में सबसे पहले हम लोगों ने earth पर ही देखा. ठीक है, हम लोगों ने ये सारी चीजें नहीं देखी थी कि planets किस तरीके से revolve करते sun के around, जो gravity की वजह से है, आगे देखेंगे हम ये चीज. लेकिन हमें ये चीज सबसे पहले हमारे earth पे देखना है,
वो चीज जो थी वो हमारे सर आइजैक न्यूटन जो थे, ठीक है, उन्होंने ये चीज को पहली बार ऑब्जर्व किया दैट किसी पर्टिकुलर ट्री से एप्पल नीचे की तरफ गिर रहा था। और ये चीज हमारे डे टू डे लाइफ में हम लोग अगर देखते तो इट्स वेरी कॉमन थिंग, जब भी हम कोई चीज को देखते तो वो ऊपर से नीचे की तरफ ही गिरता है, बट देर वॉज सम स्पेशल थिंग जो वहां पर उन्होंने सोचने की शुरुआत की, वहां पे उन्होंने क्वेश्चन किया ये चीज पे खुद को कि एग्जैक्टली वो एप्पल अर्थ के ऊपर घिरा तो वो परपेंडिकुलर ही क्यों गिरा, एप्पल उधर से टूटा जरूर, वो टूटने के बाद आगे पीछे भी जा सकता था बट वो नहीं गया, आगे पीछे नहीं गया, वो डायरेक्टली सीधे अर्थ के तरफ गिरा और नीचे की तरफ ही गिरा, मतलब ये करके कि वो परपेंडिकुलरली नीचे की तरफ गया। सी दिस इज अ पर्टिकुलर मार्कर, ठीक है, ये आपके सामने मार्कर है। अब इस मार्कर को अगर हम देखते हैं, इस मार्कर को मैं अगर जरा सा भी ढीला कर देता हूँ, छोड़ देता हूँ, सी वो एग्जैक्टली ऐसे ही परपेंडिकुलर वे में, अभी मैं इसको वापस से ऐसे भी रखता हूँ अगर, ठीक है, दिस इज लाइक दिस, अगर मैं इसको रिलीज करता हूँ सी अगेन, तो होता क्या है, प्रीवियस पोजीशन में और ये पोजीशन में अगर हम देखेंगे तो देर इज एन एंगल ऑफ 90 डिग्री। अगर प्रीवियस पोजीशन की बात करते हैं तो दिस इज द प्रीवियस पोजीशन और ये इसका करंट पोजीशन है, तो इन दोनों के बीच में अगर हम देखेंगे तो देर इज एन एंगल ऑफ 90 डिग्री। व्हाट वी कैन से इज कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो काम करता है तो वो परपेंडिकुलरली ही करता है, मतलब हॉरिजॉन्टली अगर हम देखेंगे तो हॉरिजॉन्टल के कंपेरिजन में वो परपेंडिकुलरली ही है काम करता हुआ। तो हमेशा होता ये है कि वेन एवर एन ऑब्जेक्ट फॉल्स ऑन दी अर्थ इट इज एक्चुअली डायरेक्टेड टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ दी अर्थ। हम सब अगर देखेंगे तो बिकॉज ऑफ द अर्थ सर्फेस वी आर नॉट ट्रेवलिंग टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ अर्थ, ठीक है ना, अर्थ का सर्फेस की वजह से हम नीचे नहीं जा पा रहे क्योंकि वो हमें बचा लेता है, बट अगर वो नहीं होता, अगर एक बहुत हम इमेजिन कर सकते हैं इसको, ठीक है, वी कैन टेक एन हाइपोथेटिकल टनल विच हैज बीन डग टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ टिल द सेंटर ऑफ द अर्थ, एंड इफ इन केस वी जंप इनटू दैट टनल तो वी वुड बी स्टॉपिंग डायरेक्टली एट द सेंटर ऑफ द अर्थ, ठीक है, अगेन आई एम यूजिंग वर्ड हाइपोथेटिकल विच मीन्स ये चीज रियलिटी में पॉसिबल नहीं है, अर्थ का सेंटर में एग्जैक्टली क्या है, उधर किस स्पेसिफिक टेम्परेचर और कंडीशन क्या है, ये आप सभी को पता है। सो उन्होंने ये चीज के ऊपर क्वेश्चन किया और उन्होंने बोला करके कि एप्पल जो है वो अर्थ के तरफ नीचे के तरफ में गिरा, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि एप्पल जो है वो अर्थ को ऊपर की तरफ में खींच सकता था, ये भी चीज पॉसिबल हो सकती थी लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो ये सारे सवालों के पीछे न्यूटन ने अपने जो जो भी कुछ उनकी मैथमेटिकल स्किल्स थे उसको यूटिलाइज करके ये ढूंढने का कोशिश किया कि ये एग्जैक्टली अननोन मोशन क्रिएट करने वाला चीज है क्या। सी अगर हम लोग फोर्स वर्ड बोलते हैं, ठीक है, व्हेन वी से द वर्ड फोर्स, तो फोर्स एग्जैक्टली क्या होता है, फोर्स को हम किसी पर्टिकुलर स्टेटमेंट में या किसी डेफिनेशन में हम टर्म नहीं कर सकते। अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप देखोगे, जब भी आप कोई चीज को देखते हो, फैन इज रोटेटिंग, और इफ यू से दैट अ पर्सन इज ट्राइंग टू पुल एन हैंड कार्ट, जो भाजी वाले होते हैं, ठीक है, तो वो एग्जैक्टली वहां पे करते क्या है उन चीजों को मूव करने के लिए। फैन भी मूव क्यों होता है, बिकॉज वो जो इलेक्ट्रिक मोटर है वो उसके ब्लेड्स के ऊपर फोर्स अप्लाई करता है और उसकी वजह से फिर वो रोटेशनल मोशन में चला जाता है। बिल्कुल ठीक उसी तरीके से हैंडकार्ट भी अगर किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को अगर आप खींचते हुए या पुल पुश करते हुए देखोगे तो वो जो उसको मूवमेंट दे रहा है वो फोर्स है, ठीक है, इट इज एक्चुअली अ रीजन ऑफ मोशन, द फोर्स इज एक्चुअली अ रीजन बिकॉज ऑफ विच एन ऑब्जेक्ट इज ट्राइंग टू गेट इन मोशन। इट्स अ फिजिकल क्वांटिटी एंड एज यू नो दैट हम लोगों ने 9th स्टैंडर्ड में हमारे लोअर स्टैंडर्ड में सीखा था फिजिकल क्वांटिटीज दो टाइप के होते हैं, या तो फिर वो वेक्टर क्वांटिटी होते हैं या तो स्केलर क्वांटिटीज होते हैं। ज्यादातर फिजिकल क्वांटिटीज की जब हम बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे क्वांटिटीज है जो स्केलर में काउंट किए जाते हैं। स्केलर क्या होते हैं, वेक्टर्स क्या होते हैं, इट्स वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड, मैं 2 सेकेंड में ये चीजों को कहना चाहता हूँ कि स्केलर क्वांटिटीज वो क्वांटिटीज होते हैं जिनकी सिर्फ मैग्नीट्यूड हम मेजर कर सकते हैं, उसका कोई डायरेक्शन नहीं होता, दे आर नॉट स्पेसिफिक to the directions और वो चेंज भी नहीं होते। अच्छा, when we say vectors तो vectors वो होते हैं जिनका direction और magnitude दोनों भी उनको अंदर जो है changes लेकर आ सकते हैं। अगर उनका magnitude नहीं change किया, direction change किया तो भी वो बदल जाते हैं, अगर हम उनका magnitude change नहीं करके direction बदल देते तो भी वो बदल जाते हैं, मतलब they are specific to the direction। मैग्नीट्यूड तो है ही है लेकिन स्पेसिफिकली वो डायरेक्शन पे भी ज्यादातर निर्भर करते हैं। तो जैसे हम बोलते हैं फोर्स हो गया, वेलोसिटी हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया, ये सारे वेक्टर क्वांटिटीज में काउंट होते हैं क्योंकि ये डायरेक्शन रिलेटेड है,
इनका डायरेक्शन भी होता है और मैग्नीट्यूड भी होता है। तो वैसे ही फोर्स भी अगर हम देखेंगे तो फोर्स जाता कैसे, फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर लगता है। अगर अगर मैं ये केस में एप्पल की बात करता हूँ तो ये एप्पल के ऊपर जो फोर्स है वो नीचे के तरफ में लग रहा है, सी मैं इसको एफ से डिनोट करता हूँ, तो ये फोर्स है, ठीक है, बिकॉज ऑफ विच एप्पल का जो मूवमेंट है वो ट्री से टूवर्ड्स द ग्राउंड हुआ, ठीक है। और ये फिनोमेना जो था उन्होंने वो न्यूटन ने देखा था, और इसी वजह से इसी अननोन फोर्स को कि ये फोर्स है क्या, यही ढूंढना उनका जो था वो सबसे बड़ा एम हो गया था। अब एग्जैक्टली वो ये चीज को बोल सकते थे करके कि हाँ जो भी चीज ऊपर से नीचे की तरफ में गिरती है वो कोई ना कोई फोर्स तो है उसके जगह पे, क्योंकि मूवमेंट फोर्स के बगैर कभी पॉसिबल तो होगा नहीं। तो इसी चीज के रिलेटेड उन्होंने इन जो थ्योरीज है उनको अपने डेवलप करने शुरू किए, और उसके बाद जाके डिस्कवरी हुई आपके ग्रेविटेशनल फोर्स की। सो कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड ऑफ द चैप्टर, सी एज वी सीन बिफोर कि फोर्स क्या होता है और मोशन क्यों रिलेटेड होता है फोर्स से। तो अगर हम ये चीज को वापस से देखते हैं, मैं जस्ट उसके ऊपर वापस से कहना चाहूंगा कि एग्जैक्टली फोर्स है क्या। सी जब भी हम बोलते हैं करके कि कोई ऑब्जेक्ट मूव करता है, या अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, नो डाउट वो ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए तो फोर्स अप्लाई होता है, लेकिन अगर कोई ऑब्जेक्ट ऑलरेडी मोशन में है तो उसको वापस से पुराने स्टेट में रुकने के लिए, रुकाने के लिए, उस स्टेट में लेके आने के लिए भी हमें फोर्स ही एक क्वांटिटी होती है जो उसके ऊपर अप्लाई करनी पड़ती है। बट वहां पे वो जो हम एप्लीकेशन करते हैं डायरेक्शन का, जो फोर्स का जो डायरेक्शन है वो अपोजिट में करते हैं टू द डायरेक्शन ऑफ मोशन, क्योंकि नहीं तो वो ऑब्जेक्ट रुकेगा ही नहीं, वो ऑब्जेक्ट कंटिन्यू करते जाएगा, राइट, उसकी और जो है बोल सकते करके कि वो एक्सेलरेशन और इंक्रीज कर लेगा अपना। तो जब हम बोलते हैं करके कि कोई ऑब्जेक्ट मोशन में आता है तो वो भी फोर्स की वजह से, अच्छा जो ऑब्जेक्ट रुकता है तो वो भी फोर्स की वजह से। तो ऐसे क्या होता है फोर्स में कि वो ऑब्जेक्ट को मूव भी करवा सकता है और रुका भी सकता है। सी फोर्सेस अगर हम देखेंगे तो देर आर टू टाइप्स ऑफ फोर्स, जब हम फोर्स की बात करते हैं तो देर आर टू टाइप्स ऑफ फोर्स, दैट इज अनबैलेंस्ड फोर्स, और दूसरा टाइप का जो फोर्स होता है उसको हम बैलेंस्ड फोर्स कहते हैं। वो मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, अनबैलेंस्ड फोर्स की जब हम बात करते हैं तो अनबैलेंस्ड फोर्स ही वो फोर्स होता है जो हम किसी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए लगाते हैं। सी अगर मैं बोलता हूँ करके कि कोई पर्टिकुलर चीज मेरे पास है, ठीक है, इफ इट इज अ पेन, अगेन दिस पेन की अगर हम बात करते हैं तो ये मूव नहीं करेगा जब तक दोनों तरफ से फोर्स बराबर बराबर की है, यहां से भी उसको पुल किया जा रहा है और यहां से भी पुल किया जा रहा है। अगर ये दोनों फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में एक ही ऑब्जेक्ट पे काम करेगा तो ये बैलेंस्ड फोर्स का केस बन जाता है, जिससे ऑब्जेक्ट रेस्ट पे रहता है, वो मूव करता नहीं है। बिल्कुल ठीक उसी तरीके से जैसे आपका बुक आपके डेस्क के ऊपर रखा है अगर, तो वो मूव नहीं करता, ना वो बुक नीचे की तरफ जाता है ना वो बुक ऊपर की तरफ फ्लोट होता है। व्हाई? बिकॉज अर्थ जो ग्रेविटेशन फोर्स उसके ऊपर अप्लाई कर रहा है बिल्कुल ठीक वही फोर्स का मैग्नीट्यूड के जितना, बट उसका डायरेक्शन जो है वो अपोजिट रख के बुक जो है, ठीक है, वो आपके अर्थ के विपरीत फोर्स अपने ऊपर लगा रहा है। इट इज एक्चुअली कॉल्ड एज रिएक्शन फोर्स, जो एक्चुअली में अपोजिटली काम करता है, ठीक है, एक्शन फोर्स के अपोजिटली ये काम करता है। और इसकी वजह से अगर हम लोग देखेंगे तो ऑब्जेक्ट जो है वो रेस्ट पर रहता है, वो एक्चुअली में मूव करता नहीं है, ठीक है। सो When we say that करके कि unbalanced force जब काम करते हैं, unbalanced force की जब हम बात करते हैं तो unbalanced force ही वो force होता है जिसके वजह से object जो है हमारा motion में आता है, ठीक है। तो यही सारे cases की वजह से हम लोगों ने देखा करके कि force जो है वो motion से related है, बगैर force के हम किसी भी object को move करते हुए देखेंगे तो वो possible ही नहीं है। याद रखें वो unbalanced force होता है जिसके वजह से motion जो है object का वो create होता है। अच्छा, तो जब हम बोलते हैं करके कि एग्जैक्टली अगर हम लोग बोलते हैं करके कि ऑब्जेक्ट जब मोशन में आता है तो वो कैसे भी हो सकता है। अब जैसे हमारे न्यूटन ने जब देखा तो मोशन जो था वो ऊपर से नीचे के तरफ में था, तो डेफिनेटली वो फोर्स वहां पर काम कर रहा होगा, एक ऐसा फोर्स होगा जो उस एप्पल को अर्थ के टूवर्ड्स खींचने की कोशिश कर रहा है। अर्थ के तरफ ऐसे ही नहीं तो वो ऑब्जेक्ट जो है वो एप्पल जो है वो मूव करेगा नहीं। दूसरी बात, हम भी अगर देखेंगे, हम अपने आप को भी देखेंगे तो हम भी किसी पर्टिकुलर प्लेस से अगर हम जंप करते हैं, ठीक है, कोई हाइट है पर्टिकुलर उसके ऊपर से हम जंप करते हैं तो एवरीथिंग फॉल्स टुवर्ड्स द ग्राउंड। तो वही चीज को उनको ढूंढना था, वही फोर्स को उनको ढूंढना था कि एग्जैक्टली ये फोर्स क्या है, ठीक है। तो ये एग्जैक्टली अगर हम लोग देखेंगे तो फोर्स और मोशन के बीच का रिलेशन था। वो हमारे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ में बढ़ेंगे। सो या सो गाइज
Here, I'll request you all of you to please keep a textbook with yourself during the explanation. You see, this particular presentation which is in front of you is made by my intellectual. ठीक है ना? तो exactly क्या होता है करके के the words and the terms which has been discussed, even the explanation sometimes, it is bit different as compared to our book. ठीक है, हमारे book के अंदर जब हम लोग देखते हैं तो book कि अगर हम बात करते हैं तो उसके जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो कभी कभार कम भी होते हैं, कभी कभार थोड़े ज्यादा भी होते हैं. ठीक है, तो वो एक्सप्लेनेशन को पूरी तरह से रैप करने में, ठीक है, जो मैं अपना इंटेलेक्चुअल यूज करता हूँ वो इस प्रेजेंटेशन में मौजूद है. तो यू नीड टू कीप अ टेक्स्ट बुक विद योरसेल्फ. मैं आप लोग को बीच बीच में बताऊंगा कि हम कौन से टॉपिक की तरफ बढ़ रहे हैं. सो ऐसे कर ही हमें ये चीजों को, एक्सप्लेनेशन को सुनना है. सो कुछ टर्म्स हैं जो हमें चैप्टर से शुरू करने से पहले, ठीक है, वी हैव स्टार्टेड विद दी चैप्टर, बट ऐसे टर्म्स है जो आप लोगों ने लोअर स्टैंडर्ड्स में सीखे बट शायद याद नहीं होंगे, तो उन चीजों को भी डिस्कस करेंगे. सबसे पहले आता है आपका स्पीड और वेलोसिटी. सो दिस इज द फर्स्ट थिंग जो आपको पूरे चैप्टर में याद रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम बहुत सारे ऐसे बोल सकते करके के केसेस होंगे जहाँ पे हम ये दोनों टर्म्स को यूज करेंगे, वेलोसिटी को भी और स्पीड को भी. ठीक है, तो ये दोनों टर्म्स एग्जैक्टली क्या है अगर ये नहीं पता होगा, कौन स्केलर है कौन वेक्टर है ये नहीं पता होगा, कौन किस तरीके से काम करता है अगर ये भी नहीं पता होगा, तो ये चीजों के वजह से फिर हम आगे के कॉन्सेप्ट्स को समझ नहीं पाएंगे. तो लेट्स टॉक अबाउट स्पीड फर्स्ट, कि स्पीड एग्जैक्टली क्या है. तो स्पीड इज नथिंग बट, इन शॉर्ट अगर हम लोग देखेंगे, इट इज जस्ट अ रेट ऑफ डिस्टेंस कवर्ड बाय ऑब्जेक्ट इन अ यूनिट टाइम. तो हमारा फॉर्मूला बन जाता है स्पीड का, ठीक है, दैट स्पीड इज इक्वल टू distance, I'll write it in short, distance upon time. ठीक है, so speed is nothing but what? It is just the ratio of distance covered by object in that particular time period. So no doubt, आप अगर बोलते हो ये चीज को कि speed exactly, ठीक है, object जब कुछ डिस्टेंस कवर करता है कुछ टाइम पीरियड में तो उसको हम स्पीड कहते हैं. लेकिन अगर हम velocity की बात करते हैं, ठीक है, here comes the difference between speed and velocity. When we say velocity, the velocity is nothing but the displacement done by object in a unit time. So there is a difference between distance and displacement. ये हम लोगों ने already lower standard में सीखा है. You see, displacement is actually nothing but a shortest distance between any two points. ठीक है, अगर मैं दो point बनाता हूँ A और B, तो ये A और B के बीच का shortest distance अगर हम देखेंगे तो वो कुछ यूं होगा. मतलब एक लाइन ही एक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हो सकता है इनके बीच में. अगर हम देखेंगे तो काफी सारे तरीके हैं इनको जोड़ने के. ठीक है, मैं ऐसे भी जोड़ सकता हूँ इसको, ठीक है, मैं ऐसे भी जोड़ सकता हूँ इसको, कोई भी तरीके से जोड़ सकता हूँ, लेकिन शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सा होगा? बिल्कुल ये वाला जो डिस्टेंस हम लोग ड्रॉ करते हैं. ठीक है, इसी को हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं. और ये जो कर्व्ड पाथ हम देखते हैं तो ये हमारा डिस्टेंस होता है. ठीक है, तो ये सब चीज हम लोगों ने ऑलरेडी हमारे लोअर स्टैंडर्ड्स में देखा, तो मैं इस पे ज्यादा डिस्कशंस नहीं करूंगा. एंड मेक श्योर दैट आप लोग के एग्जामिनेशंस अभी तक हुए नहीं है नाइन्थ स्टैंडर्ड के, तो प्लीज अपने कॉन्सेप्ट्स को वापस वापस धीरे धीरे कर ट्राई करें करके कि वो चीजों को आप समझें. ठीक है, नहीं तो ये काफी हम बोल सकते हैं करके कि आपके लिए डेंजरस हो सकता है एग्जामिनेशन के टाइम पे अचानक अगर एग्जाम स्टार्ट हुए तो. ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट टर्म विच इज एक्सेलरेशन. ठीक है, एक्सेलरेशन की अगर हम बात करते हैं तो एक्सेलरेशन एग्जैक्टली क्या होता है, इसको अगर हम लोग सिंपली समझना चाहते हैं तो हम लोगों ने व्हीकल्स में देखा है देयर इज अ पार्ट व्हिच इज कॉल्ड एज एक्सेलरेटर. ठीक है, बाइक्स में अगर हम लोग देखेंगे तो एक्सेलरेटर नहीं होता, उसमें थ्रॉटल होता है, एक हैंडल होता है आपके राइट हैंड साइड में, उसको आप ट्विस्ट करोगे. ठीक है, तो अपने आप वो अपना गाड़ी का जो है स्पीड अचानक से इंक्रीज करने लगता है. इसी चीज को हम एक्सेलरेशन कहते हैं. जब भी हम एक्सेलरेटर के कार के एक्सेलरेटर को भी प्रेस करते हैं तो अचानक से कार की जो अभी की मेंटेन्ड स्पीड है या तो वो उससे और भी ज्यादा बढ़ जाएगी, या हम बोल सकते हैं करके कि अगर वो रुका हुआ था तो वो अब मूव करना स्टार्ट करेगा. तो एक्सेलरेशन एग्जैक्टली उसको एक्सेलरेटर क्यों कहा जाता है? जस्ट बिकॉज उसका काम ही ये है. वो एग्जैक्टली करता क्या है कि ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी को चेंज करता है, तभी उसको एक्सेलरेटर कहा जाता है. तो एक्सेलरेशन इज नथिंग बट द चेंज ऑफ रेट ऑफ वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट ड्यूरिंग इट्स मोशन इन अ यूनिट टाइम इज कॉल्ड एज एक्सेलरेशन. तो एक्सेलरेशन की जब हम बात करते हैं, ठीक है, तो एक्सेलरेशन को हम लोग अगर लिखना चाहेंगे, सी वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी, स्पीड इज अ स्केलर क्वांटिटी, जस्ट लाइक दैट एक्सेलरेशन इज एक्चुअली अ वेक्टर क्वांटिटी. ठीक है, एक्सेलरेशन इज डिपेंडेंट अपॉन बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन. व्हाई इट इज सो?
तो ये अगर हम देखेंगे तो ये इसके आपके स्टेटमेंट में ही दिखाई देता है, वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड करता है एक्सेलरेशन, स्पीड पर नहीं। तो डेफिनेटली अगर वेलोसिटी खुद अगर हम देखते हैं तो एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो डेफिनेटली एक्सेलरेशन खुद भी क्या हो जाएगा फिर, वेक्टर क्वांटिटी। तो फॉर्मूला फॉर एक्सेलरेशन इज नथिंग बट इट इज डिनोटेड बाय स्मॉल ए, ठीक है। तो ए इज इक्वल्स टू वी विच इज फाइनल वेलोसिटी माइनस यू विच इज इनिशियल वेलोसिटी अपॉन सम टाइम टी, ठीक है ना। दिस इज व्हाट वी कॉल एज एक्सेलरेशन। फाइनल वेलोसिटी मतलब जो अभी की स्पीड हुई जब मैंने एक्सेलरेटर दबा दिया था, उसके बाद जो स्पीड हुई है वो ये वो फाइनल स्पीड है, ठीक है, वेलोसिटी है। और इनिशियल वेलोसिटी की अगर हम बात करते हैं तो एक्सेलरेटर को प्रेस करने से पहले क्या उसकी वेलोसिटी थी, वो इनके बीच का डिफरेंस अगर हम कैलकुलेट करते हैं, सी डिफरेंस, डिफरेंस इज नथिंग बट माइनस, ठीक है। और उसको अगर हम रेशियो ले लेते हैं विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है, तो इसको हम फिर क्या कहने लगते हैं, एक्सेलरेशन। इसको हम क्या कहते हैं फिर, एक्सेलरेशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट। ये फॉर्मूला है एक्सेलरेशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला, ठीक है। अच्छा, अब इन तीनों की यूनिट्स की बात करते हैं, ठीक है, ये भी जानना बहुत जरूरी है, अगर भूल गए होंगे तो। याद रखें कि दोनों भी स्पीड और वेलोसिटी भले ही अलग अलग हैं, लेकिन इनके जो यूनिट है वो सेम है, दैट इज मीटर पर सेकेंड। एमकेएस में अगर हम देखेंगे तो स्पीड और वेलोसिटी दोनों भी मीटर पर सेकेंड में ही मापा जाता है। टाइम तो हमेशा सेकेंड में ही होगा, दोनों के फॉर्मूला में नीचे डिनोमिनेटर में टाइम आता है। जब हम बात करते हैं मीटर की, तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट भले ही दोनों अलग अलग क्वांटिटीज है, डिस्टेंस स्केलर है और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, लेकिन दोनों भी है तो किसी चीज का लेंथ ना। तो हम साइंस में अगर देखेंगे तो एमकेएस सिस्टम में हमेशा किसी भी लेंथ को मीटर्स में ही मेजर किया जाता है, फिर वो चाहे आपका स्केलर क्वांटिटी हो या वेक्टर हो। डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट की अगर हम बात करते हैं तो दोनों भी मीटर्स में ही मेजर किए जाते हैं, दैट इज वाई उनकी यूनिट जो है वो मीटर पर सेकेंड होती है। अच्छा, टू अवॉइड द कंफ्यूजन मैं एक्सेलरेशन की यूनिट को भी अभी यहाँ पर लिखना चाहता हूँ, तो इट इज एक्चुअली नथिंग बट मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। तो मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर और मीटर पर सेकंड में फर्क क्या है? सी गाइस, हम लोग जब बोलते हैं करके कि इसकी यूनिट कैसे बनी, तो ये नाइन्थ स्टैंड में आप लोग को शायद अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया होगा। देखो, मैं वापस से उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर सकता हूँ कि एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। इनिशियल फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी अपॉन टाइम, बराबर। अब इनको मैं यूनिट्स के टर्म्स में लिखने की कोशिश करता हूँ। खुद वेलोसिटी क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, बराबर। अगेन, ये भी इनिशियल वेलोसिटी, तो ये भी कुछ नहीं होगा बट डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। प्लीज डू नॉट कंफ्यूज बिटवीन दिस एस, एस इज एक्चुअली बीन यूज्ड टू डिनोट द डिस्प्लेसमेंट, नॉट द स्पीड, ठीक है। तो हियर वी आर टॉकिंग अबाउट डिस्प्लेसमेंट। सो दोनों भी एस अपॉन टी है, एस अपॉन टी है, तो टी टी डिनोमिनेटर सेम है, ठीक है, और इनके नीचे एक बड़ा टी भी है जो ये वाला है, ठीक है। तो ये डिनोमिनेटर कॉमन हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ इसको, दोनों भी कुछ डिस्प्लेसमेंट है, लेकिन ये टी और ये टी जब कॉमन हो जाएंगे तो ये कुछ ऐसा होगा कि डिस्प्लेसमेंट फाइनल माइनस डिस्प्लेसमेंट इनिशियल, ठीक है, अपॉन टाइम इनटू टाइम। ये सर टाइम कैसे इधर आया? सी, मैंने क्या बोला था, ये दोनों डिनोमिनेटर जो है वो इक्वल है, मतलब मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ ना, एस ऑफ एफ माइनस एस ऑफ आई अपॉन टी, और ये टी इधर आके नीचे वाले डिनोमिनेटर के टी के साथ में क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई। तो ये तो हुए मीटर, और ये सेकेंड इंटू सेकेंड क्या हो जाएगा फिर, सेकेंड स्क्वायर। तो ये आपका यूनिट हो जाता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। सो ये हमारे कुछ क्वांटिटीज थे, फिजिकल क्वांटिटीज थे जिनके बारे में हम बात कर रहे थे। अच्छा, जब हम मोशन की बात करते हैं तो न्यूटन के लॉज ऑफ मोशन जो आपने नाइन्थ स्टैंड में सीखा था वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब वो एग्जैक्टली क्या थे उसको मैं जस्ट शॉर्ट में एक्सप्लेन करूंगा। सी, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन स्टेट करता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट पे है या किसी पर्टिकुलर स्टेट ऑफ मोशन में है तो वो उसी पर्टिकुलर स्टेट को अपने मेंटेन करने की कोशिश करेगा तब तक जब तक कि उसके ऊपर कोई अनबैलेंस्ड फोर्स काम नहीं करती, ठीक है। जैसे मैंने बताया, अनबैलेंस फोर्स ही वो फोर्स है जो ऑब्जेक्ट को मोशन में ला सकता है, और अगर कोई ऑब्जेक्ट ऑलरेडी मोशन में है तो उसको रुका भी सकता है, ठीक है। अगर मैं बोलता हूँ करके कोई हैंड कार्ट मेरे तरफ में बढ़ रहा है बहुत स्पीड में, उसको कोई रोकने वाला नहीं, उसमें कोई ब्रेक नहीं है, और अगर वो मेरे तरफ में बढ़ रहा है तो मैं उसको रोकना चाहता हूँ अगर, तो मैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करूंगा, लेकिन वो फोर्स उतना होना चाहिए, अपोजिट डायरेक्शन में तो है लेकिन वो फोर्स उतना होना चाहिए कि वो हैंड कार्ट को रोक सके। अगर वो हैंड कार्ट नहीं रुक पाएगा तो वो फोर्स उतना सफिशिएंटली काम नहीं कर रहा कि वो ऑब्जेक्ट को रेस्ट पर लेके आए। तो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन यही कहता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर स्टेट ऑफ रेस्ट में है या स्टेट ऑफ मोशन में है तो वो तब तक वो स्टेट को अटेंड कर रखेगा जब तक के उसके ऊपर कोई अनबैलेंस फोर्स काम करता नहीं है, ठीक है।
तो ये हमारा फोर्स, ये जो है हमारा न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है। दूसरा, अगर हम लोग देखते हैं तो इसको लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहा जाता है। अब इनर्शिया एग्जैक्टली क्या होता है? लॉ ऑफ इनर्शिया, सी इनर्शिया इज नथिंग बट कोई भी ऑब्जेक्ट के अंदर जितना भी मास होता है, मास कंटेंट होता है, ठीक है, मैटर कंटेंट होता है, वही उसका इनर्शिया कहलाता है। ठीक है, सो इनर्शिया जो होता है वो काफी इंपॉर्टेंट है किसी भी मोशन ऑब्जेक्ट की मोशन के लिए। अगर मैं किसी पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ फोर्स को अप्लाई करता हूँ, ठीक है, एक हैंड कार्ट है मेरे सामने, उसके ऊपर वो फोर्स अप्लाई करता हूँ मैं, तो हैंड कार्ट के ऊपर जो फोर्स अप्लाई किया, जरूरी नहीं कि वही फोर्स से मैं एक पर्टिकुलर ट्रक को या बड़े व्हीकल को, ठीक है, डिस्प्लेस कर सकता हूँ। तो ये चीज पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर हम लोग देखेंगे तो वही इनर्शिया होता है। मतलब क्या हुआ करके कि ऑब्जेक्ट का जो टेंडेंसी है, ठीक है, रेजिस्ट करना, जो चेंज ऑफ मोशन में लेके आने की कोशिश कर रहा हूँ, ऑब्जेक्ट रेस्ट पे था, मैं फोर्स अप्लाई करके उसको मोशन में लेके आने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इस टेंडेंसी को, इस रेजिस्टेंस को हम इनर्शिया कहते हैं। ठीक है, तो इसको लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते थे। दूसरा जो लॉ है न्यूटन के द्वारा जो दिया गया था, ठीक है, न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन, ये एग्जैक्टली क्या कहता है? सी व्हेन वी अप्लाई सम फोर्स ना, द ऑब्जेक्ट चेंजेस इट्स, यू नो, यू कैन से दैट इट इंक्रीजेस इट्स वेलोसिटी। इट्स नथिंग बट वो अपना एक्सेलरेशन इंक्रीज कर लेता है, नो डाउट। बट व्हेन वी से, व्हेन वी टॉक अबाउट द न्यूटन सेकेंड लॉ, ठीक है, तो देर इज अ न्यू वर्ड विच कम्स ओवर हियर, दिस इज मोमेंटम। तो व्हाट एग्जैक्टली द मोमेंटम मीन्स? सी मोमेंटम इज नथिंग बट अ क्वांटिटी ऑफ मोशन विच इज एक्चुअली बीन डिराइव इन सच ए वे दैट इट्स अ प्रोडक्ट ऑफ मास एंड वेलोसिटी, जो हम लोगों ने ऑलरेडी सीखा है। इसका फॉर्मूला अगर आप याद करने की कोशिश करोगे तो इसका फॉर्मूला था पी इज इक्वल्स टू एम इन टू वी, याद है? ये फॉर्मूला जो है, इसमें m जो है वो ऑब्जेक्ट का मास है और वेलोसिटी v जो है वो ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी है। और अगेन अगर हम बात करते हैं तो मास यहाँ पे स्केलर है, वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी, तो आपका जो मोमेंटम भी आ जाता है वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो सेकेंड लॉ एग्जैक्टली क्या कहता है कि जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स अप्लाई करोगे, ठीक है, तो वो अपनी मोमेंटम को चेंज करेगा, और वो तभी ही पॉसिबल है जब वो ऑब्जेक्ट के मोशन में, मोशन का जो डायरेक्शन है उसी मोशन के डायरेक्शन में आपने फोर्स अप्लाई किया। ठीक है, इसका सिंपल सा मतलब है कि कोई ऑब्जेक्ट कुछ अपना पर्टिकुलर वेलोसिटी से मूव कर रहा था, ठीक है, वो मोशन में था, और सडनली आपने उसके ऊपर और फोर्स अप्लाई कर दिया, तो वो अपना स्टेट को चेंज कर लेगा, नो डाउट। वो स्टेट चेंज करेगा, मोशन और ज्यादा तेजी से करेगा, ये उससे एक्चुअली में क्या हो जाता है कि उसकी मोमेंटम इंक्रीज हो जाती है। इसीलिए वो कहते हैं कि जो मोमेंटम है, ठीक है, द मोमेंटम ऑफ द ऑब्जेक्ट जो है, इट इज एक्चुअली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द अप्लाइड फोर्स। मतलब जो ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स अप्लाई हो रहा है वो जितना ज्यादा होगा, मोमेंटम ऑब्जेक्ट का उतना ज्यादा होगा। ठीक है, और इसी के थ्रू हमारा जो फॉर्मूला जो है फोर्स का वो भी डिराइव हो जाता था। ठीक है, एफ इज इक्वल्स टू नथिंग बट एम इन टू ए। ठीक है, ये फॉर्मूला जो है ये इसी रूल के थ्रू डिराइव हुआ। ठीक है, ये जो सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है उसी के द्वारा ये क्रिएट हुआ था। अच्छा, नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं थोड़ा। न्यूटन के थर्ड लॉ ऑफ मोशन में अगर हम लोग देखते हैं तो न्यूटन का थर्ड लॉ जब हम लोग देखते हैं तो वो एग्जैक्टली बहुत सिंपल सा हम लोग बोल सकते हैं करके कि एक रिलेशन शो करता है एक एक्शन फोर्स और रिएक्शन फोर्स के बीच में। ठीक है, हम ये चीज हर जगह पे देख सकते हैं। इवन अगर आप मेरे लेक्चर में ध्यान नहीं दोगे तो मैं भी ऐसे ही कुछ करूंगा। कैसे, क्या एग्जैक्टली मैं कहना चाहता हूँ? सी जब भी हम किसी पर्टिकुलर चीज को, यू नो, हम अटेम्प्ट करते हैं, किसी पर्टिकुलर चीज को हम एक्ट करने की कोशिश करते हैं, तो डेफिनेटली उसके रिएक्शंस भी क्रिएट होते हैं। ठीक है, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके अपने अपने कुछ पॉइंट्स होंगे जो वो कहना चाहते हैं करके, नहीं ये चीज अरे ऐसे नहीं होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, तो ये सब चीजें जो है वो एक्चुअली में रिएक्शन है। तो वैसे ही ऑब्जेक्ट के मोशंस में भी देखा गया था। न्यूटन ने जब ये थर्ड लॉ बनाया तो उसके पीछे भी एक रीजन था, और वो रीजन ये था कि जब भी किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्शन फोर्स लगता है, सी इफ आई एम अप्लाइंग सम एक्शन फोर्स ऑन दिस ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट भी मेरे ऊपर, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई रिएक्शन फोर्स अप्लाई करेगा। इसीलिए हम जब वॉल को हिट करते हैं तो वॉल को तो हिट लगेगा हमारा, लेकिन वॉल भी हमें हिट करेगा, तो हमें हमारे हाथों पे दर्द होता है। तो वो एक्चुअली क्यों हुआ? इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द रिएक्शन फोर्स जो दीवार ने आपके हाथों के ऊपर लगाया जब आपने हिट किया तो। ठीक है, अच्छा, अब बोलोगे करके कि सर बैलेंस फोर्सेस की जब आप बात कह रहे थे तो ऑब्जेक्ट मूव नहीं करता था क्योंकि वो ऑब्जेक्ट जो था, ठीक है, ऑब्जेक्ट जो था उसके ऊपर दोनों फोर्स अप्लाई कर रहे थे और ये भी अपोजिट डायरेक्शन में काम करते, जैसे आप एक्शन रिएक्शन फोर्स की बात करते हो। तो सर यहाँ पे जो है अगर हम लोग देखेंगे एक्शन रिएक्शन फोर्स की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट मूव करता है। अगर मैं बोलता हूँ कि एक कार है और एक ट्रक है, अगर वो टकरा गए, तो नो डाउट कार और ट्रक टकराने की वजह से
आपका कार पीछे चला जाएगा क्योंकि उसकी मोमेंटम जो है वो एज कम्पेयर टू ट्रक काफी कम थी, तो ट्रक नहीं पीछे जाएगा, वो चेंज ऑफ मोशन जल्दी क्या बोल सकते हैं हम उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, लेकिन कार जल्दी से एक्सेप्ट करेगा क्योंकि उसका मास कम है। ठीक है, हमें मालूम है ना करके कि मोमेंटम जो होता है वो मास इंटू वेलोसिटी होता है, तो वेलोसिटी तो जाने दो, मास इज इंपॉर्टेंट थिंग। कार का मास कम है, ट्रक का मास ज्यादा है, तो कार का इनर्शिया भी कम रहेगा, मतलब ये करके कि उसकी जो मोमेंटम भी रहेगी वो भी कम रहेगी। क्लियर हुआ? तो एग्जैक्टली उसी वे में अगर हम लोग देखेंगे तो कार और ट्रक टकरा तो कार पीछे चला गया, मतलब एक्शन रिएक्शन फोर्स तो काम कर रहा है, एक्शन फोर्स ने ट्रक के ऊपर भी कुछ नुकसान किया होगा, रिएक्शन फोर्स ने कार को ही पीछे धकेल दिया, तो यहाँ पे तो मोशन हुआ। तो बेटा यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो एक सिंपल सा मतलब हमें समझ में आता है, याद रखे एक्शन फोर्स और रिएक्शन फोर्स जो है वो एक ऑब्जेक्ट पे नहीं, दो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स पे काम कर रही है। एक्शन फोर्स जो है वो कार टू ट्रक जा रहा है और रिएक्शन फोर्स जो है वो ट्रक टू कार जा रहा है, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट नहीं है, दो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स है, तो डेफिनेटली मोशन वहां पर काम करेगा ही। ठीक है, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन इट। तो ये गिव रीजन भी था हमारा 9th स्टैंडर्ड में कि एक्शन फोर्स और रिएक्शन फोर्स भले ही दोनों मैग्नीट्यूड में इक्वल होते हैं और डायरेक्शन अपोजिट होते हैं, लेकिन फिर भी ठीक है, लेकिन फिर भी वो ऑब्जेक्ट के मोशंस करते हैं, जबकि हम बोलते हैं कि बैलेंस फोर्स की वजह से ऑब्जेक्ट मूव नहीं करता, तो उसके बीच में ये फर्क था। ठीक है, तो ये हो गए न्यूटन्स के लॉज ऑफ मोशन। नेक्स्ट पार्ट इज द सर्कुलर मोशन। ठीक है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट व्हेनेवर वी आर डिस्कसिंग समथिंग अबाउट प्लैनेटरी मोशंस। ठीक है, एंड अगर हम देखेंगे तो सैटेलाइट्स भी जो हमारे अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करते हैं, तो ये एक हम अज्यूम कर सकते हैं, इस चीज को अजम्पशन करके हम रख सकते हैं कि सर्कुलरली ही वो सर्कुलर डायरेक्शन में ही ठीक है वो ऑब्जेक्ट के वो पर्टिकुलर प्लैनेट के अराउंड रिवॉल्व कर रहा होगा। तो सर्कुलर मोशन यहाँ से हमारे चैप्टर के अंदर से स्टार्ट होना चालू करता है, वो धीरे धीरे हमारे चैप्टर में आगे आएगा। सर्कुलर मोशन एग्जैक्टली अगर हम देखेंगे तो इट्स नथिंग बट, जैसे मैंने शुरू में बताया कि ऑब्जेक्ट जो है अगर किसी सर्कुलर पाथ पे मूव करता रहता है कंटिन्यूसली, तो मैं कहता हूँ कि वो ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन में है। फॉर एग्जाम्पल फैन के ब्लेड्स, फैन नहीं, फैन इज इन सर्कुलर मोशन इन अ सेंस, फैन के ब्लेड्स इज इन सर्कुलर मोशन। ये फैन ऐसे गोल गोल नहीं घूम रहा, फैन उधर ही है लेकिन उसके ब्लेड्स घूम रहे हैं। ठीक है, देयर इज टू वर्ड्स व्हिच आई वांट टू यू टू नोटिस दिस थिंग। ठीक है, वन ऑफ द वर्ड इज द रोटेशन, अनदर वर्ड इज कॉल्ड रिवोल्यूशन। ठीक है, ये हम लोग ज्योग्राफी में सीखते थे जब प्लैनेटरी मोशंस की बात होती थी। रोटेशन मतलब क्या होता है कि ऑब्जेक्ट आपके सामने है, उसको आपने रोटेट किया, दिस इज कॉल्ड एज रोटेशन। और जब हम रिवोल्यूशन की बात करते हैं तो रिवोल्यूशन जो होता है वो एक्चुअली में किसी ऑब्जेक्ट के अराउंड मोशन को करना होता है, तो इसको हम रिवोल्यूशन कहते हैं। ठीक है, तो फैन के जो ब्लेड्स हैं, ठीक है, फैन के जो ब्लेड्स हैं वो एक्चुअली में सर्कुलर मोशन फॉलो करते हैं, फैन सर्कुलर मोशन फॉलो नहीं करता। फैन अगर फॉलो करता तो आपका पूरा पंखा घूमता था गोल-गोल, ठीक है, ऐसा नहीं होता, आपके ब्लेड्स फैन के जो है वो घूमते हैं, फैन तो रोटेट हो रहा है। क्लियर हुआ? सो व्हेन वी से सर्कुलर मोशन, तो सर्कुलर मोशन इज नथिंग बट एक्चुअली में अगर हम लोग देखेंगे तो सर्कुलर मोशन, आप किसी ऑब्जेक्ट को अगर आप सर्कुलर पाथ पे कंटिन्यूसली मूव करते हुए देखोगे और वो मोशन को बिल्कुल कंटिन्यूअली रखता है, तो फिर हम उसको सर्कुलर मोशन कहते हैं। आगे हम चैप्टर में देखेंगे कि सर्कुलर मोशन एग्जैक्टली और कैसे हमें मदद करने वाला है था ग्रेविटेशनल फोर्स को ढूंढने में। कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड ऑफ दिस चैप्टर, या सो एज आई सेड सर्कुलर मोशन जो है उसका काफी ज्यादा बड़ा योगदान था ग्रेविटेशनल फोर्स के डिस्कवरी में। तो सर्कुलर मोशन तो ठीक है, बट देयर इज अनदर थिंग व्हिच इज सेंट्रीपेटल फोर्स। ठीक है, अब सेंट्रीपेटल फोर्स की जब हम बात करते हैं, ठीक है, सेंट्रीपेटल फोर्स की जब हम बात करते हैं तो सेंट्रीपेटल फोर्स एग्जैक्टली एक ऐसा टाइप का फोर्स है जो किसी भी ऑब्जेक्ट को सर्कुलर मोशन में बनाए रखने के लिए जरूरी है। ठीक है, इसका एक एग्जांपल अगर हम लोग देखेंगे तो ठीक है, वी कैन टेक एन एग्जांपल लाइक दिस। ठीक है, कि एक स्टोन लिया मैंने, ठीक है, एक स्टोन लेके उसको टाई किया एक थ्रेड के थ्रू और उसको धीरे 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 मेरे हाथों के थ्रू मैंने उसको रोटेट करना चालू किया। एज यू कैन सी इन दी अलोंग साइड फिगर अलोंग साइड, एक पर्सन जो है एक थ्रेड के थ्रू, ठीक है, दिस इज अ थ्रेड, उन्होंने हाईलाइट नहीं किया उसको, ठीक है, अपने हाथों के थ्रू इस स्टोन को, दिस इज अ स्टोन, ठीक है, दिस इज योर स्टोन, और उसको रोटेट करने की कोशिश कर रहा है। तो बेटा ये सर्कुलर मोशन में अपने आप नहीं जाएगा, ठीक है, तो कोई ना कोई फोर्स यहाँ पे काम कर रहा होगा। और वो फोर्स अगर आप देखोगे, पीछे एक एरो था, ये एरो को मैं वापस से ड्रॉ करता हूँ, और वो एरो जो है इट इज टुवर्ड्स दिस हैंड। ठीक है, तो अगर हम इसको ऊपर से देखते हैं, दिस इज द अबव व्यू बी में अगर आप देखोगे, तो ये क्या मैं इसको सेंटर नहीं कह सकता? बिल्कुल, तो ये आपका सेंटर है। ठीक है, ठीक है, दिस इज योर सेंटर,
ठीक है, ये सेंटर है आपके उस सर्कुलर पाथ का जो ऑब्जेक्ट फॉलो कर रहा है, ठीक है, और हम ये करवा रहे हैं जबरदस्ती। तो गाइज एग्जैक्टली अगर हम लोग देखते हैं, ठीक है, तो ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स जो होता है, ये हमारे ही हमारे हाथों के द्वारा, इस केस में हमारे हाथों के द्वारा उस स्टोन के ऊपर अप्लाई हो रहा है, जिसके वजह से स्टोन आपका सर्कुलर मोशन फॉलो कर रहा है। और अगर इन किसी इंस्टेंस पे, ठीक है, वो पर्टिकुलर थ्रेड टूट जाता है, ठीक है, हम जोर जोर से अगर इसको रोटेट करेंगे तो डेफिनेटली कोई पॉइंट के ऊपर जो है आपका थ्रेड टूट सकता है, बिकॉज फोर्स अपना अब हमारा जो अप्लाई हो रहा है वो भी बढ़ जाता है। तो जैसे ही वो पॉइंट पे जब वो ब्रेक कर जाता है, तो ये स्टोन, अगर आप देखोगे यहाँ पे भी अगर मैं डिस्कस करता हूँ इसको, तो ये स्टोन था, ठीक है, दिस इज योर स्टोन, और जैसे ये स्टोन का धागा यहाँ से हाथ से छूट जाता है, तो ये स्टोन अब सर्कुलर मोशन को फॉलो करेगा क्या? अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दो रास्ते हैं, या तो वो स्टोन ऐसे सीधे आगे बढ़ जाएगा, या तो उसको कंटिन्यूसली अपने सर्कुलर मोशन को बरकरार रखेगा, जिसमें से ये रास्ता वो कभी चूज नहीं करता है, वो एक्चुअली टेंजेंशियली आगे बढ़ जाता है। क्यों टेंजेंशियल वर्ड मैंने कहा? सी, ये लाइन जो है ना, अगर मैं इस पर्टिकुलर चीज को रेडियस मानता हूँ, तो ये इससे परपेंडिकुलर है, ठीक है, तो ये सेगमेंट हमारा क्या बन जाता है फिर? एक टेंजेंट, ठीक है, ज्योग्राफी में, ज्योमेट्री में हम इसको टेंजेंट कहते हैं, टेंजेंट, क्लियर? तो ये जो डायरेक्शन भी यहां पर वो फॉलो करेगा, तो ये टेंजेंशियल डायरेक्शन है, ठीक है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स को अगर हम देखेंगे, तो एक्चुअली में उसको अगर हम लोग देखेंगे, तो इट इज एक्चुअली कॉल्ड एज सेंटर सीकिंग फोर्स ऑल्सो। क्यों? क्योंकि वो हमेशा सेंटर की तरफ ही काम करता है, वो स्टोन को अंदर खींचता है, लेकिन स्टोन को जब आप फोर्स अप्लाई करते हो तो उसको आगे जाना है, ठीक है, फोर्स को आप अंदर खींचे, फोर्स अप्लाई अंदर की तरफ करो, लेकिन स्टोन को जाना किधर है? आगे की तरफ। वो हर पॉइंट पे करता है ये चीज, क्योंकि सर्कल में इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होते हैं, तो वो हर वो पॉइंट पे अपना वेलोसिटी और डायरेक्शन चेंज कर देता है, वेलोसिटी और डायरेक्शन चेंज कर देता है। ऐसे कर वो ऑब्जेक्ट अपने आप एक्सेलरेशन में चला जाता है, और वो ऑब्जेक्ट जैसे ही एक्सेलरेट करता है, ठीक है, वो ऑब्जेक्ट जैसे ही एक्सेलरेट करता है, तो हम देखते हैं कि वो ऑब्जेक्ट जो है वो सर्कुलर मोशन को फॉलो कर रहा है। लेकिन याद रखें, ये तभी तक पॉसिबल है जब तक सेंट्रीपिटल फोर्स आपका एग्जिस्ट करता है। जैसे ही ये सेंट्रीपिटल फोर्स चला गया, तो ऑब्जेक्ट जो है वो अपना डायरेक्शन जो है वो सीधे की तरफ में, एकदम स्ट्रेट डायरेक्शन में अपने आप को आगे बढ़ा के ले लेगा, क्योंकि वही एग्जैक्टली वे है जिसमें वो जाना चाहता है एक्चुअली, लेकिन हम नहीं जाने दे रहे थे उसको। क्लियर हो गया? तो यही बात है। अब चलो ठीक है, कोई बात नहीं, अगर हम ये चीज को देखते हैं तो नो डाउट, जब हम अर्थ को भी देखते हैं, मून को भी देखते हैं, ठीक है, मून भी हमारा जो है वो भी सेंट्रीपिटल फोर्स के कारण ही हमारे अर्थ के अराउंड रोटेट होता है, रिवॉल्व होता है, ठीक है, तो मून क्यों नहीं अर्थ के तरफ में आता? जैसे यहाँ पे आप देखते हो कि यहाँ तो एक धागा था, ठीक है, तो धागा जो है वो एक्चुअली में एक कॉन्टैक्ट फोर्स अप्लाई कर रहा है उस स्टोन के ऊपर, लेकिन मून और अर्थ के बीच में तो ऐसा कोई धागा वगैरह नहीं है, तो मून और अर्थ के बीच में एग्जैक्टली ऐसा क्या था, ठीक है, कि वो उसको सर्कुलर मोशन में रिवॉल्व भी करवाता रहता है और उसको कोई प्रॉब्लम भी नहीं आता? कभी ऐसा हुआ है अगर ये मून आपके ऊपर गिर गया है, अर्थ के ऊपर आके गिरा है, किसी के घर के ऊपर आके गिर गया? नो, इट्स नॉट पॉसिबल। मून जो है वो आपके ऑलरेडी स्पेस के अंदर जो है वो अर्थ के अराउंड रिवॉल्व कर रहा है, लेकिन वहां पे भी जो फोर्स अप्लाई हो रहा है वो यही सेंट्रीपिटल फोर्स है जो उसको सर्कुलर मोशन में रखता है। तो मून क्यों नहीं हमारे अर्थ की तरफ में आता? तो गाइज उसका भी एक सिंपल सा मतलब है, जो फोर्स हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स जिसकी हम आगे डिस्कवरी करने वाले, मतलब जैसे हम उसकी डिस्कवरी को देखने वाले हैं, तो वो भी एक ऐसा ही फोर्स है जो सेंटर की तरफ में काम कर रहा है। आपका सेंटर यहाँ पर जो है वो कोई हाथ नहीं होगा, वो कोई इंसान नहीं होगा, कोई प्लेस नहीं होगा, बल्कि आपका अर्थ होगा, ठीक है, यहाँ पे आपका अर्थ आ जाएगा, और ये स्टोन के जगह पे अब आ जाएगा आपका मून। तो ये अर्थ इस मून के ऊपर वो ग्रेविटेशनल फोर्स अप्लाई करता है और उसको फिर अपने अराउंड सर्कुलर मोशन में रिवॉल्व करवाता है, और इसी के थ्रू हमारा जो मून है वो रिवॉल्व करता है। मून को एक्चुअली जाना सीधा है, वो छोड़ना चाहता है अर्थ के इस ऑर्बिट को, लेकिन अर्थ उसको हर बार खींच लेता है, उसको हर एक पॉइंट पे खींच लेता है, इसकी वजह से फिर उसका जो रिजल्ट आता है जो पाथ का, वो सर्कुलर आता है। हर पॉइंट पे खींचा जा रहा है उसको, हर पॉइंट पे खींचा जा रहा है, तो रिजल्ट क्या बनेगा? सर्कुलर बनेगा। क्लियर हुआ? सो इसी वे में अगर हम लोग देखेंगे, ठीक है, आई विल ट्राई टू रीड दिस थिंग, जो मैंने कहा था उसको भी यहाँ पे मैं रीड करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। द स्टोन डिस्क्राइबिंग अ सर्कुलर पाथ विथ वेलोसिटी एज अ कॉन्स्टेंट मैग्नीट्यूड बिफोर द थ्रेड इज रिलीज द स्टोन मूव्स इन सर्कुलर पाथ बट आफ्टर द सर्टन स्पीड इट चेंजेस इट्स डायरेक्शन एट एवरी पॉइंट द चेंज इन डायरेक्शन इन्वॉल्व चेंज इन वेलोसिटी द फोर्स कॉजेज दिस एक्सेलरेशन एंड कीप्स द ऑब्जेक्ट मूविंग अलॉन्ग अ सर्कुलर पाथ
That is why this is exactly called as circular. This force is called as centripetal force, a force which actually causes the object to move in the circular path is called as centripetal force, and this causes the circular motion. समझ में आया सर्कुलर मोशन और सेंटीपेटल फोर्स के बीच में एग्जैक्टली क्या रिलेशन है? ठीक है, तो ये हो जाने के बाद हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो आता है एलिप्स. अब आप बोलोगे कि सर आपने पहले सर्कुलर पाथ के बारे में बताया, सेंट्रीपिटल फोर्स के बारे में बताया, फिर आपने मून और अर्थ की बात की. ठीक है, उसमें भी आपने ये बोला कि आपका जो मून है वो अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करता है इन सर्कुलर पाथ. ठीक है, यहाँ तक तो आपने करेक्ट बोला सर, लेकिन ये अब न्यू जो टॉपिक आपका जो आप हम दिखा रहे हो हमें, उसमें एक न्यू शेप आ रहा है, ज्योमेट्रिकल शेप, एंड दैट इज एलिप्स. अब ये एलिप्स क्या है? सी, एलिप्स जो है वो एक सिंपल सा ज्योमेट्रिकल शेप है. ठीक है, लेकिन एग्जैक्टली ये एक कोन से डिराइव हुआ है. ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो एक कोन जो है वो दिखाया गया है. ये आपके टेक्स्ट बुक का ही डायग्राम है. अगर आप देखोगे तो ये कुछ प्लेन्स है. ठीक है, दिस इज अ ज्योमेट्रिकल प्लेन, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ उसको. ये कुछ ज्योमेट्रिकल प्लेन है जो एक्चुअली में कोन को कट करने की कोशिश कर रहे हैं. ठीक है, आप कोन्स देखोगे तो बहुत सारे टाइप के, बहुत सारे जगहों पे देखते हो कोन्स को. हैट होता है जो आप बर्थडे के टाइम पे सेलिब्रेट करने के लिए स्टूडेंट आपके फ्रेंड्स के साथ में पहनते हो, वो हो गया. आइसक्रीम का कोन हो गया, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीजें जो है वो कॉनिकल शेप के होते हैं, तो इसी को कोन कहते हैं. अब कोन को अगर मैं हॉरिजॉन्टली कट करूँ, हॉरिजॉन्टल प्लेन में अगर उसको मैं कट करूँ, तो जो मुझे रिक्वायर्ड शेप मिलती है वो मुझे मिलता है सर्कल. ठीक है, अगर हम ऊपर से देखेंगे तो वो सर्कल दिखेगा. अगर मैं उसको डायगनली कट करने जाता हूँ, ठीक है, दिस इज अ डायगनल प्लेन, अगर मैं उसको डायगनली कट करने के लिए जाता हूँ तो मुझे एक डिफरेंट शेप मिलता है. अब देखने पे ये लगेगा अगर कि सर ये तो सर्कल है, लेकिन रियली में अगर आप ये करना चाहते हो तो आपको एक कोन बनाना है पेपर का और कैंची से उसको थोड़ा डायगनली कट करना है, एंगुलरली कट करना है, तो आपको जो ना शेप मिलेगा एक जब आप देखोगे, और वो शेप बिल्कुल ऐसे होगा. ठीक है, ठीक है, तो ये शेप आपका एलिप्स है जो आपको मैंने नीचे डायग्राम में बताया हुआ है. अब इसमें एग्जैक्टली फर्क क्या है सर्कल में और एलिप्स में फर्क क्या है? सी, सर्कल जब हम लोग देखते हैं, ठीक है, मैं यहाँ पे सर्कल ड्रॉ कर रहा हूँ. ठीक है, दिस इज योर सर्कल. ठीक है, तो ये आपका सर्कल है. सर्कल में एग्जैक्टली अगर हम लोग देखेंगे तो एक ही सेंटर होता है. ठीक है, मैं इसको मार्क कर देता हूँ ओ. लेकिन हम जब एलिप्स देखते हैं ना, तो एलिप्स एग्जैक्टली दो अलग अलग फोकाइज के थ्रू बनता है. दे आर कॉल्ड एज फोकाई, नॉट फोकस. फोकस इज सिंगुलर फॉर्म. ठीक है, प्यूरल फॉर्म में हम दो फोकस देखेंगे तो उसको हम फोकाई कहते हैं, FOCII. ठीक है, तो देर आर टू फोकाइज, दैट इज F1. इट इज नेम्ड ओवर हियर एज F1 एंड F2. सर्कल में कितना होता है सेंटर? एक. एलिप्स में कितना होता है? दो. क्या मैं ऐसे नहीं बोल सकता कि जो सर्कल है इसी को अगर हम एलोंगेट करेंगे तो उसका जो सेंटर है वो अब स्प्लिट हो जाएगा और धीरे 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 जो न्यू शेप आपके सामने आएगा वो कौन सा शेप आएगा? एलिप्स. तो हमने अगर देखेंगे तो इनमें अगर हम देखने की कोशिश करेंगे तो दोनों भी, सर्कल और एलिप्स, दोनों भी कुछ सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स रखते हैं, और वो कैरेक्टरिस्टिक हम इस पर्टिकुलर इक्वेशन से जो नीचे यहाँ पे दिया गया है उसके थ्रू देख सकते, समझ सकते हैं. ध्यान देना जरा, यहाँ पे सबसे पहले लिखा है AF1. ठीक है, F1 और F2 दो फोकाइज है, और AF1 जो है वो ये वाला डिस्टेंस है, मतलब F1 और A पॉइंट के बीच का डिस्टेंस. ठीक है, तो ये AF1 हो गया, ये डिस्टेंस है A और F1 के बीच का. वो कहता है कि AF1 और A से F2 की दूरी अगर हम देखेंगे, A से F1 की दूरी और A से F2 की दूरी जब हम उन दोनों डिस्टेंसेस को ऐड कर लेंगे तो वो इक्वल होगा. एलिप्स में हमने ये पॉइंट्स रैंडमली कहीं पे भी लेने हैं, ऐसा नहीं है करके कि ये पॉइंट्स जहां दिख रहे हैं बिल्कुल उसी डायरेक्शन में उसी जगह पर आपको लेना है और ये प्रूफ हो जाएगा, ऐसा नहीं है. कहीं पे भी हम ले सकते हैं, फ्री हैं हम ये चीज को लेने में. लेकिन याद रखें कि जब हम पॉइंट ए की बात करते हैं तो पहले हम उसका डिस्टेंस F1 से लेंगे, दूसरा हम उसका डिस्टेंस F2 से लेंगे. दोनों भी डिस्टेंस को जब हम ऐड करेंगे तो उसका सम इक्वल होगा दूसरे पॉइंट के दो डिस्टेंसेस के बराबर, मतलब ये पॉइंट बी का भी F1 से दूरी, पॉइंट बी का F2 से दूरी के सम के बराबर. अच्छा, ये भी इक्वल होगा थर्ड पॉइंट का डिस्टेंस F2 से और डिस्टेंस सम ऑफ डिस्टेंस ऑफ F2 एंड डिस्टेंस फ्रॉम F1. तब जाके हमें ये तीनों डिस्टेंसेस इक्वल मिलते हैं. कुछ तो भी टर्म मिलेगा ना, राइट? हमारे लिए कुछ कांस्टेंट होगा. पहला कांस्टेंट समझो, इधर दोनों का एडिशन के बाद के मिला, ठीक है, इसका एल मिला और इसका एम मिला, तो ये एक्चुअली में हमेशा इक्वल रहेंगे आपस में. ठीक है, ये हमेशा आपस में क्या रहेंगे? इक्वल रहेंगे. मतलब हम ये बोल सकते हैं करके कि कोई भी ऑब्जेक्ट किसी भी पोजीशन पे अगर रहता है इस एलिप्स के सर्कमफ्रेंस के ऊपर,
ठीक है, ये जो फेरी फेरी वाला पार्ट है इस पे वो कहीं पर भी रहेगा, तो दोनों भी फोकाई के जो डिस्टेंसेस है उनका अगर हम सम करते हैं तो वो हमेशा दूसरे पोजिशंस के डिस्टेंसेस के साथ में इक्वल में ही आएगा. अब इसको अगर हम लोग देखते हैं तो सर्कल के साथ में भी रिलेट करने की कोशिश कर सकते हैं हम. सर्कल की अगर हम बात करते हैं, सर्कल में भी सेंटर होता है, एक सेंटर होता है. ठीक है, अगर मैं कोई पॉइंट को सर्कमफ्रेंस पे लेता हूँ, ठीक है, कोई पॉइंट को हम सर्कमफ्रेंस के ऊपर लेते हैं, ठीक है, अगर हम देखेंगे तो ये समझो कोई पॉइंट पी है, ठीक है, आपके सेंटर से उस पॉइंट पी तक का जो डिस्टेंस होगा उसी को हम रेडियस कहते हैं, राइट. ज्योमेट्री में हमने ये सब चीज सीखा है कि ओ से पी तक का जो डिस्टेंस है ये सर्कल का सर्कमफ्रेंस के ऊपर वाला पॉइंट है, और वो सेंटर से अगर डिस्टेंस लेगा तो हमेशा वो आर ही रहेगा. अच्छा, अगर मैं इधर एक पॉइंट क्यू मार्क करता हूँ सर्कल के सर्कमफ्रेंस पे, तो डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर एंड द दिस पर्टिकुलर पॉइंट ऑन सर्कमफ्रेंस अगेन इक्वल्स टू वॉट, इट विल बी अगेन वॉट, रेडियस. मतलब पी से ओ की दूरी, क्यू से ओ की दूरी, और इधर कोई तो भी मैं आर पॉइंट ले लेता हूँ तो उसकी भी दूरी ओ से जो है वो हमेशा इक्वली रहेगी. तो वैसे ही तो चीज यहाँ पर भी क्रिएट हो रहा है. आप देखोगे यहाँ पे बस हमने डिस्टेंस दो लिए, क्यों डिस्टेंस दो लिए, अरे पॉइंट भी तो दो है, सेंटर एक थोड़ी है, हमारे लिए यहाँ पे दो अलग अलग सेंटर है, दो अलग अलग फोकाइज है, तो उनकी डिस्टेंस का सम दूसरे डिस्टेंसेस के सम के बराबर आता है, तीसरे डिस्टेंसेस के सम के बराबर आता है. इसका मतलब क्या, दे आर वेरी इंटीग्रेटेड टू ईच अदर, दे आर वेरी सिमिलर टू ईच अदर. सर्कल एंड एलिप्स आर वेरी सिमिलर टू ईच अदर, बट द ओनली डिफरेंस इज सर्कल इज हैविंग ओनली वन सेंटर, एंड वेयर एल्स इफ वी टॉक अबाउट एलिप्स, तो एलिप्स हैज टू डिफरेंट फोकाइज, दे हैव सम डिस्टेंस बिटवीन दैट. सो नो डाउट ये चीज तो है, इसीलिए शायद ऐसा बोल सकते हैं हम करके कि शुरुआती दौर पे जब लोगों ने देखना चालू किया, प्लैनेटरी मोशंस को देखना चालू किया, तो लोग सोचते थे करके कि प्लैनेट जो है वो किसी पर्टिकुलर स्टार के अराउंड जब रोटेट होता है, रिवॉल्व होता है, तो उसकी रिवोल्यूशन का जो पाथ होगा वो सर्कुलर होगा. ठीक है, शुरुआती दौर पर हम लोगों ने, इंसानों ने जब देखना चालू किया था, हम लोगों ने जब स्टडी करना चालू किया था, तो यही बात होती थी. इसीलिए जब हम सर्कुलर मोशन की बात करें तो सेंट्रीपेटल फोर्स और सर्कुलर मोशन को पहले हमने समझा. ठीक है, तो लोग का पहला मानना यही था कि प्लैनेट जो है वो किसी स्टार के अराउंड सर्कुलर मोशन में, सर्कुलर ऑर्बिट में घूमता है. लेकिन ठीक है, जब हमने ये चीज आगे, जैसे हम आगे बढ़ते गए, तो जब गैलीलियो ने टेलीस्कोप इन्वेंट किया, तो गैलीलियो ने देखा था कि हर बार जब प्लैनेट को जब देखते थे तो वो कभी दूर दिखाई देता था, उसी पर्टिकुलर इंस्टेंस पे अगर हम लोग देखते तो दूसरे सारे जो डिस्टेंसेस वो दूसरे स्टार्स के थ्रू या प्लैनेट्स के थ्रू कंपेयर करता था तो वो अलग आते थे. और फिर जैसे ही हम लोगों ने उन्होंने फिर दूसरे प्लैनेट्स के साथ में भी ये चीज किया, पर्टिकुलर टाइम के हिसाब से जब उन्होंने डेटा कलेक्ट किया, तो उनको पता लगा कि प्लैनेट जो है वो स्टार के अराउंड रोटेट, रिवॉल्व तो हो रहा है, लेकिन उस रिवोल्यूशन का अगर हम बात करते हैं तो वो डिस्टेंस मेंटेन नहीं कर कर रख रहा है. कभी वो स्टार काफी ज्यादा पास दिखता है, कभी वो स्टार जिसके अराउंड वो प्लैनेट रिवॉल्व करते हो काफी दूर दिखाई देता है. तो ये पास और दूर क्यों हो रहा है, सन थोड़ी मूव करेगा. ठीक है, ये चीज तो काफी पुराने टाइम में माना जाता था करके कि सन मूव करता है, अब तो सन मूव नहीं कर रहा, सन तो रेस्ट पे है और वो भी सेंटर पे है, तो सेंटर वाली चीज मूव क्यों हो रही है. तो उन्होंने ये चीज जब देखी तो अपने जो भी उनके डेटास थे उन्होंने रिकॉर्ड किया. एक्चुअली में जोहान्स केपलर ने ये चीज को और बारीकी से समझा और देखा कि गैलीलियो के डेटा में कुछ ना कुछ खासियत है, और वो ये कहना चाहते थे कि पर्टिकुलरली किसी ऑब्जेक्ट को अगर आप बोलते हो करके कि वो किस वे में एक प्लैनेट के अराउंड रिवॉल्व, किस वे में एक प्लैनेट स्टार के अराउंड रिवॉल्व करता है, तो वो सर्कुलर ऑर्बिट नहीं बल्कि इलिप्टिकल ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है. कौन सा ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है, इलिप्टिकल ऑर्बिट में, उसका शेप इलिप्टिकल है. और इसी के वजह से ठीक है हम लोगों ने बाद में ये पता किया करके कि जो प्लैनेटरी मोशंस जो है, जो प्लैनेट्स स्टार के अराउंड रिवॉल्व करते हैं, तो ये जो प्लैनेट्स का जो मोशन है स्टार के अराउंड, ठीक है, तो ये मोशन जो है वो एक्चुअली इलिप्टिकल ऑर्बिट में है, सर्कुलर ऑर्बिट में नहीं है. अच्छा, तो इसी के बेसिस पे जोहान्स केपलर ने अपने तरफ से तीन अलग अलग लॉज जो है वो पर्पस किए. ठीक है, अपने तरफ से तीन लॉ जो है उन्होंने पर्पस करके पब्लिश किए, और उनका कहना था कि ये तीन लॉ जो है वो पर्टिकुलरली हर प्लैनेट किसी भी स्टार के अराउंड रिवॉल्व करते समय फॉलो करता है. सबसे पहला ही लॉ जब उन्होंने प्लेस किया था वो इसी एलिप्स शेप के ऊपर था. ठीक है, उन्होंने जब बात की थी तो पहला चीज, उन्होंने ये लॉज देखे ही थे तो गैलीलियो के डेटा से लिए थे, और गैलीलियो जो थे उनके डेटा में ये सारी चीजें, उनके डेटा में ये चीजें थी, लेकिन उन्होंने कभी ये चीज को डिस्क्राइब नहीं किया लोगों के सामने. ठीक है, उन्होंने बस वो एज ए न्यूमेरिकल फॉर्म में रखा. जोहान्स केपलर ने उसको एक, हम बोल सकते करके कि एक न्यू रूप देने की कोशिश की. तो और ये जो लॉज हैं जो केपलर ने डिराइव किए थे, ये केपलर के जो लॉज हैं ये भी काफी इंपॉर्टेंट थे, क्योंकि इसी के वजह से न्यूटन ने भी
यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो है वो डिस्कवर करने की कोशिश की. बहुत मदद किया उन्होंने ये चीजों को, केपलर के जो जो डिस्कवरी थी उन्होंने न्यूटन को, और उसके बाद जाके ये जो है न्यूटन का यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन फोर्स आया, एग्जिस्ट हुआ. तो यहाँ तक अगर आपके सारे जो कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो विल बी मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. हियर कम्स द केपलर्स लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन. ठीक है, आप देख सकते हो आपके राइट हैंड साइड में कुछ पिक्चर्स हैं. जैसे अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो फर्स्ट एक पिक्चर मैंने यहाँ पर रखा है, दिस इज अनदर पिक्चर. ठीक है, मैं थोड़ा सा अभी अपने आप को यहाँ पर कर लेता हूँ. सो अगर आप देखोगे तो ये भी एक पिक्चर है, जिसके अंदर अगर आप देखोगे तो आपका ये सन है, दिस इज योर सन. ठीक है, दिस इज नथिंग बट योर सन, दिस इज योर सन. और ये आपका अर्थ का अलग अलग पोजिशन है. ठीक है, तो ये अगर आप देखोगे, सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज आप देखोगे तो ये इलेप्टिकल ऑर्बिट है. दोनों भी इमेजेस में अगर आप देखोगे तो ऑर्बिट इलेप्टिकल है. तो जो केपलर का फर्स्ट लॉ था प्लैनेटरी मोशन का, वो यही कहता था. फर्स्ट लॉ ऑफ केपलर क्या कहता था? द ऑर्बिट ऑफ अ प्लैनेट इज एक्चुअली एन एलिप्स विद द सन एट द वन ऑफ द फोकाई. आप देखोगे यहाँ पे तो एक्चुअली फोकाई वन और फोकाई टू एब्सेंट है. अगर मैं उसको ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ, सो दिस बिकम्स योर एफ वन अगेन, एंड दिस the point at which the sun is exactly, this becomes your F2. याद रखें ये जो डायग्राम है ये आपके सिमिलर एलिप्स वाले डायग्राम के साथ मैच कर रहा है. वहां पे भी मैंने बताया था कि एक्चुअली एलिप्स को दो फोकाइज होते हैं. यहाँ पे भी अगर आप देखोगे दो दो फोकाइज यहाँ पर मौजूद है. तो सन दोनों भी फोकाई पर नहीं होगा, ना उस फोकाई के सेंटर मोस्ट पार्ट पर होगा, बल्कि सन दोनों में से कोई भी एक फोकाई पे एक टाइम पर एग्जिस्ट करेगा. उस ऑर्बिट के लिए वो एक ही जगह पर रहेगा और वो कभी चेंज नहीं करता उसको. ठीक है, तो पहला लॉ जो है केपलर का वो यही स्टेट करता था कि पर्टिकुलरली कोई भी प्लैनेट किसी सन के अराउंड, सन के या स्टार के अराउंड रिवॉल्व करेगा तो वो इलेप्टिकल ऑर्बिट में करेगा, सर्कुलर ऑर्बिट में नहीं. प्लैनेट, सिर्फ प्लैनेट की बात हो रही है, मैंने किसी और चीज की बात नहीं की. ठीक है, द नेक्स्ट थिंग इज केपलर सेकंड लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन. अब इसको मैं रीड आउट करूंगा पहले. द लाइन ज्वाइनिंग द सन एंड द प्लैनेट स्वीप्स इक्वल एरियाज इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम. अच्छा, एरियाज की बात आती है. अब एरियाज जो होते हैं, एरियाज कैसे हम डिस्क्राइब कर सकते हैं? सर, प्लैनेट तो रिवॉल्व कर रहा है सन के अराउंड, उसमें एरिया किधर से आया? तो अगर हम इसको थोड़ा और बेटर वे में देखने की कोशिश करेंगे, हम इसको टू डायमेंशनल लेंगे. थ्री डायमेंशनली इमेजिन मत करो, टू डायमेंशनल इमेजिन करो. ऐसा समझो कि आपका जो सन है उसके अराउंड ये जो प्लैनेट है वो रिवॉल्व तो कर रहा है, नो डाउट, ये रिवोल्यूशन वो कर रहा है, लेकिन इलेप्टिकल ऑर्बिट में कर रहा है. अब यहाँ पे हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि प्लैनेट की अपनी पोजीशन है. समझो ये प्लैनेट हमारा अर्थ है, इसका पहला पोजीशन है, मैं इसको मार्क कर देता हूँ ए. ठीक है, नेक्स्ट पोजीशन इज योर बी, दिस इज बी. अब ए और बी, ए से बी जाने में कुछ टाइम तो लगा होगा अर्थ को. ये ऐसे नहीं ए से बी एकदम से चला गया, ये कुछ मंथ का टाइम लगा होगा, ये ड्यूरेशन लगा होगा कुछ, और ये ड्यूरेशन की वजह से ही ये डिस्प्लेसमेंट हुआ ये ए से बी का. अगर हम इसको शॉर्ट में देखते हैं, सी मैं इसको ज्यादा प्रॉपर वे में अगर एक्सप्लेन करने जाऊंगा तो आपको वो समझेगा नहीं, क्योंकि वो काफी हायर स्टैंडर्ड्स में आपको चीजों को समझने के लिए चांस मिलेगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी. 11th 12th में आप जाओगे तो ये चीज को मैथमेटिकली आप प्रूव कर सकते हो, लेकिन फिलहाल के लिए हम इसको ऐसा समझ सकते हैं कि ये एक स्ट्रेट लाइन है, एंड इफ यू सी इट बिकम्स अ ट्रायंगल, ये एक ट्रायंगल बन जाता है. सो ये एक ट्रायंगल है, तो ये ट्रायंगुलर एरिया जो आप देख सकते हो, इसका फॉर्मूला होगा हाफ इनटू बेस इनटू हाइट, जिसमें ये बेस है और यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे तो वो उसका हाइट हो जाएगा. तो ये ट्रायंगल का जो एरिया है, ठीक है, वो इस ट्रायंगल की, अब मैं जो सेकंड ट्रायंगल यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, इस ट्रायंगल की एरिया, ये अभी दूसरे पोजिशन है, जब प्लैनेट बहुत रिवॉल्व होने के बाद कहीं पहुंचा. इसको मैं सी नाम दे देता हूँ, इस पोजीशन को मैं डी नाम दे देता हूँ. तो ये तो आपका सन है, ये तो स्टेबलाइज्ड है. तो ये दूसरा ट्रायंगल आपको देखने को मिलता है, तो ये भी कुछ ट्रायंगल है. आप बोलोगे करके कि सर ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल का शेप ही डिफरेंट है, एरियाज कैसे इक्वल होंगे? गाइज, यहाँ पे एरियाज इक्वल है, और वो क्यों है? क्योंकि जितना टाइम ए से बी को जाने के लिए लगा, बिल्कुल उतना ही टाइम सी से डी के तरफ भी लगा. दूसरा आपको सवाल आएगा करके कि सर ए और बी के बीच में देखो दूरी बहुत कम है, भले ही वो कर्व्ड पाथ है लेकिन उसके बीच की दूरी कम है, और सी और डी के बीच की दूरी ज्यादा है. तो इसका सिंपल सा मतलब है गाइस, याद रखें ये चीज को, कि सन के क्लोजेस्ट आता है जब प्लैनेट, तो वहां पे वो अपनी काइनेटिक एनर्जी जो है, ठीक है, वो इंक्रीज कर लेता है. वहां पे काइनेटिक एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, मतलब वो बहुत फास्ट वहां से मूव करेगा, लेकिन टाइम इंटरवल उतना ही लगेगा उसको.
और जैसे ही वो पर्टिकुलर पॉइंट को रिलीज कर देता है, इस पॉइंट के आगे जैसे ही वो जाएगा तो उसका यही सो कॉल्ड काइनेटिक एनर्जी जो है वो कम हो जाता है। इसका दूसरा हम ऐसा भी एक सिंपल एक्सप्लेनेशन समझ सकते हैं कि सन उसके क्लोजेस्ट है तो डेफिनेटली उस पर फोर्स ज्यादा लगेगा, और जैसे ही वो प्लैनेट दूर जाता है तो उसके ऊपर फोर्स कम लगेगा। जैसे ही वो इस पॉइंट पर पहुंच जाता है तो उसका काइनेटिक एनर्जी काफी कम हो जाता है, इसीलिए वो बहुत कम डिस्टेंस कवर करता है। लेकिन याद रखें, यहाँ का भी डिस्टेंस मैटर करता है। इस बार इधर की डिस्टेंस बढ़ गई है, यहाँ पे इधर की डिस्टेंस कम थी, क्लियर? इधर ये डिस्टेंस कवर्ड ज्यादा था, यहाँ का परपेंडिकुलर डिस्टेंस सन से कम था, और यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस सन से ज्यादा है, लेकिन जो डिस्टेंस कवर किया है प्लैनेट ने वो कम है। तो इसके वजह से हम बोल सकते हैं करके कि ये जो एरिया यहाँ पे, ये लाइन जो सन और प्लैनेट को जोड़ता है, वो जो स्वीप कर रहा है, स्वीप मतलब कवर कर रहा है, ठीक है? तो ये जो लाइन स्वीप कर रहा है, जो भी कुछ एरिया यहाँ पे वो स्वीप कर रहा है, वो इक्वल होंगे, ठीक है? और टाइम इंटरवल्स भी जो होंगे वो इक्वल होंगे, इसीलिए यहाँ पे वो स्टेटमेंट कहते हैं द लाइन जॉइनिंग द सन एंड प्लैनेट स्वीप्स इक्वल एरियाज इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। ट्रायंगल्स अलग अलग बनेंगे, लेकिन एरियाज जो हमेशा हम लोग देखेंगे उन ट्रायंगल्स के, वो हमेशा इक्वल होंगे। अब थर्ड लॉ जो आता है केपलर का, ठीक है, दिस विल बी आवर लास्ट टॉपिक विच विल बी डिस्कसिंग टूडे। तो केपलर का थर्ड लॉ जो है उसको इनवर्स स्क्वायर लॉ भी बोलते हैं। इनवर्स स्क्वायर लॉ प्रूफ करने में एक्चुअली में मदद किया था ये चीज को, केपलर के थर्ड लॉ को, थर्ड लॉ ने। तो ये एग्जैक्टली हमारा जो लॉ है वो एग्जैक्टली कहता क्या है कि द स्क्वायर ऑफ द पीरियड ऑफ द रिवोल्यूशन ऑफ अ प्लैनेट अराउंड द सन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द क्यूब ऑफ द मीन डिस्टेंस ऑफ अ प्लैनेट फ्रॉम द सन। अब जैसे आप बोलोगे करके कि सर ये मीन वर्ड क्यों आया, तो मीन वर्ड का एक सिंपल सा रीजन है। इधर आप बोलते हो करके कि सन जो है वो एक फोकाई के ऊपर रहेगा, ठीक है, हमारा फर्स्ट लॉ ये केपलर का कहता है। तो डेफिनेटली हमारे पास में दो डिस्टेंसेस के वैल्यू आएंगे, एक डिस्टेंस यहां से यहां तक का आएगा और दूसरा डिस्टेंस यहां से यहां तक का आएगा। मतलब ये दो एक्सट्रीम पोजिशंस है प्लैनेट की, एक ये वाला पोजिशन है और एक ये वाला पोजिशन है। ये मैं मार्क कर रहा हूँ सो दैट आपको भी समझ में आए, एनालाइजेशन हो आपको भी। इसको मैं D2 बोलूंगा और इसको मैं D1 बोलूंगा। सो D1 और D2 इक्वल दिखते हैं क्या? नहीं, ये दोनों भी इक्वल नहीं है। D1 और D2 अलग अलग है। हम क्या करते हैं, ये D1 और इस D2 का जो भी कुछ वैल्यू है, तो हम ऐसा करते हैं कि D1 प्लस D2 अपॉन 2 कर देते हैं। तो ये क्या हुआ, तो जो भी डिस्टेंस मिलेगा वो कैसा डिस्टेंस मिलेगा, मीन डिस्टेंस मिलेगा, सेंट्रल वैल्यू मिलेगी। तो यही वो मीन डिस्टेंस को कहते हैं। क्या कहना है उनको एग्जैक्टली यहाँ पे, कि कोई भी प्लैनेट जब किसी स्टार के अराउंड रिवॉल्व करता है तो डेफिनेटली वो रिवोल्यूशन का एक पूरा कंप्लीट रिवोल्यूशन को जो कंप्लीट करेगा सर्कल अपना, ठीक है, सर्कल इन अ सेंस मतलब एलिप्स में वो अपना जो पोजीशन से जिसमें उसने स्टार्ट किया था अपना मोशन, और उसी पॉइंट पे जब वो आके एंड करेगा, ये पूरा पाथ उनको कवर करने में कुछ ना कुछ तो टाइम पीरियड लगा होगा। जैसे अर्थ की अगर हम बात करते हैं तो अर्थ पूरा परिक्रमा जो सन को लगाता है उसके लिए आपको 365 डेज जो है वो लग जाते हैं, जिसको हम 1 ईयर कंसिडर करते हैं। तो हर प्लैनेट का अपना अपना ऑर्बिट है, हर प्लैनेट का अपना अपना अलग अलग रेडियस है। आप देख सकते हो नीचे एक डायग्राम मैंने दिखाया हुआ है। एक्चुअली मैं यहाँ पे एक बॉडी और सैटेलाइट वर्ड यूज किया है, ये बाद की बात है। हम बोल सकते हैं करके कि हम इसको एज अ सन और प्लैनेट कंसिडर कर सकते हैं। तो हर प्लैनेट का अपना अलग अलग रेडियस है। पहला प्लैनेट का रेडियस थोड़ा छोटा है, दूसरे प्लैनेट का रेडियस थोड़ा बड़ा है, तीसरे वाले का और भी ज्यादा बड़ा है। तो एग्जैक्टली वो जब कहते हैं करके कि ये जो रेडियस है ये भी तो इंक्रीज हो रहा है। और आप देखो जितना ज्यादा रेडियस हो, अगर मैं बोलता हूँ आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आपके पास में दो अलग अलग ग्राउंड्स है, ठीक है, आपके एरिया में ही है दो अलग अलग ग्राउंड्स है। एक ग्राउंड जो है ना वो बहुत छोटा है, सर्कुलर शेप का है और वो बहुत छोटा है, और एक ग्राउंड है वो सर्कुलर शेप का है लेकिन काफी बड़ा है। अगर हम दोनों भी ग्राउंड में, ठीक है, स्टार्ट करते हैं उनके कोई तो भी पॉइंट से, हम भागना वहां पे से स्टार्ट करेंगे, तो पहले वाले ग्राउंड में जो छोटा वाला था वहां पे हम पूरी तरीके से जल्द जो है अपना हमारा जो सर्कुलर मोशन है वो कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन बड़े वाले ग्राउंड में वो थोड़ा ज्यादा टाइम लेगा क्योंकि उसका रेडियस ज्यादा है, गाइस, समझ में आया? तो एग्जैक्टली इलेप्टिकल ऑर्बिट में है, नो डाउट आपका प्लैनेट इलेप्टिकल ऑर्बिट में घूम रहा है, सर्कुलर ऑर्बिट में नहीं, लेकिन डिस्टेंस तो है ना। जितना ज्यादा प्लैनेट का डिस्टेंस स्टार से होगा उतना ज्यादा वो टाइम लेगा रिवॉल्व करने के लिए। तो उन्होंने क्या किया, केपलर ने क्या किया, ये चीज को वेरीफाई करने की कोशिश की कि टाइम पीरियड और ये जो डिस्टेंस है मीन डिस्टेंस, इनके बीच में कोई ना कोई रिलेशन है। सी टी तो R के थ्रू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये तो मैंने आपको कह के बता दिया कि T जो है वो R से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब जितना ज्यादा R बड़ा रहेगा उतना ज्यादा T भी लगता है हमें, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था। तो उन्होंने ये चीज को देखा, लेकिन
आर और टी में कुछ एग्जैक्ट रिलेशन नहीं मिले, उन्होंने देखा करके कि लेकिन जब टाइम को हम स्क्वायर करते हैं तो उसका जो रिलेशन है वो क्यूब ऑफ द मीन डिस्टेंस के आसपास में कहीं ना कुछ कुछ ना कुछ रिलेशन रखता है. मतलब टाइम जो भी होगा, जैसे अभी हमारा अर्थ का जो पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन है वो 365 डेज है, तो उसका स्क्वायर्ड जो होगा वो अर्थ और सन का बीच का जो मीन डिस्टेंस है उसका क्यूब के आसपास में उसका कुछ रिलेशन क्रिएट हो जाएगा. अब अगर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो अगर दो क्वांटिटीज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो मैं इसके बीच में एक प्रोपोर्शन क्रिएट कर सकता हूँ, रेशियो क्रिएट कर सकता हूँ, दैट इज टी स्क्वायर अपॉन आर क्यूब. जैसे ही ये करता हूं तो मुझे इधर कोई ना कोई मैथमेटिकल कांस्टेंट मिल जाएगा और ये कांस्टेंट को हम के कहते हैं. तो अब ये हमारा इक्वेशन यहाँ पे क्रिएट हो गया जो हमारे केपलर के थर्ड लॉ में ऑलरेडी बताया हुआ है. अब ये यहाँ पे एक्चुअली में कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है, जो के है आपका यहाँ पे कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी. तो यहाँ पे इक्वेशन क्या बनेगा, देयरफॉर वी कैन से दैट टी स्क्वायर इज नथिंग बट इक्वल टू, सी ये प्रोपोर्शनैलिटी को हमने इक्वल टू में कन्वर्ट किया, ठीक है, इक्वल टू में कन्वर्ट किया. तो टी स्क्वायर इज इक्वल टू वॉट, के इन टू आर क्यूब. ये हमारा इक्वेशन बन जाता है, फाइनल इक्वेशन. और यही इक्वेशन को केपलर जो है अपने थर्ड लॉ में कहते हैं. क्लियर हुआ, समझ में आया इतना? सो गाइज, ये फिगर्स जो है इसमें आप देख सकते हो ये चीज को, ठीक है. यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो सबसे पहले उसने जो रेशियो लिया हुआ है वो शायद ऐसा लिया है कि फर्स्ट जो रेडियस है उसके लिए, ठीक है. तो इसको टी स्क्वायर वन लेता है, टी आर क्यूब नंबर वन लेता है, वो इक्वल है, ये जो रेशियो है वो इक्वल है टी स्क्वायर आर क्यूब के, टी स्क्वायर आर थ्री के ऊपर. मतलब हर प्लैनेट का ये जो डिस्टेंस है उसका अपना पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन है वो हमेशा इक्वल होता है, ये हमेशा एक कॉन्स्टेंट के बराबर होता है, ठीक है. तो ये जो हमारे न्यूटन जो है, इन्होंने जब ये यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन फोर्स जब ढूंढा अपने तरफ से, तो यही इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो किया था उन्होंने, जो इनवर्स स्क्वायर लॉ है उनको यहाँ पे फॉलो किया था. और इसी के थ्रू न्यूटन जो है वो ये जो फोर्स है, सर्कुलर मोशन है, सेंट्रीपिटल फोर्स है, ठीक है, फिर केपलर के जो प्लैनेटरी मोशन के जो लॉज है, इनके बीच में न्यूटन ने फिर लिंक बनाने की कोशिश की और फिर जाकर उन्होंने जो है यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन फोर्स को हम बोल यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स जो है उन्होंने पब्लिश किया, ठीक है. सो वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड ऑफ दिस पर्टिकुलर चैप्टर. सो फिलहाल के लिए हम सिर्फ इसका इंट्रोडक्शन ही देखेंगे, इंट्रोडक्शन को ही हम यहाँ पर ज्यादा कर एक्सप्लेन करेंगे. मैं अपने आपको थोड़ा सा और नीचे शिफ्ट कर लेता हूँ सो दैट आपको प्रॉपर व्यू मिले. सो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जब हम कहते हैं तो यूनिवर्सल वर्ड क्यों यूज किया गया, यूनिवर्सल वर्ड का मतलब क्या है? सी अगर हम देखेंगे ग्रेविटी एग्जिस्ट एवरीवेयर थ्रू आउट द यूनिवर्स, ठीक है, हर जगह पर वो एग्जिस्ट करता है. ऐसा नहीं है करके कि सिर्फ अर्थ पर ही एप्पल गिरा, ठीक है, अर्थ पर ही आपका एप्पल गिर रहा है तो ये फोर्स एग्जिस्ट करेगा, ये ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जिस्ट करेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है. इनफैक्ट प्लैनेट और सन के बीच में, प्लैनेट और सैटेलाइट जो नेचुरल सैटेलाइट होता है उसके बीच में, ऐसा नहीं है करके कि ये सिर्फ इनके बीच में ही एग्जिस्ट करता है. ये किसी भी पर्टिकुलर मैटर को जिसमें कुछ मास है उनके बीच में एग्जिस्ट कर सकता है, ठीक है. तो कोई भी पार्टिकुलर पार्टिकल्स आपके सामने, उनके पास में कुछ ना कुछ तो मास होना ही है क्योंकि वो फिजिकल फंडामेंटल क्वांटिटी होती है किसी भी पर्टिकुलर पार्टिकल की. तो वो दोनों पार्टिकल भी, ठीक है, ये ग्रेविटेशनल फोर्स जो है अपने बीच में एग्जिस्ट करवाते हुए दिखेंगे. तो इसीलिए हम इसको यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन कहते हैं. अब एग्जैक्टली यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो है वो तो ठीक है, इसको कहा जाता है. एग्जैक्टली ग्रेविटेशनल फोर्स काम कैसे करती है, आप देख सकते हो यहाँ पे दो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स है. फिलहाल के ऑब्जेक्ट्स तो नहीं है, दे आर एक्चुअली सन एंड द जुपिटर, ठीक है, इसका आप इमेज देख रहे हो. तो ये मॉडल में अगर आप देखोगे तो सन और जुपिटर के बीच में कुछ डिस्टेंस है, इसको मैं आर से डिनोट करता हूँ. और सन जो है, ठीक है, सन को अगर आपका जुपिटर अट्रैक्ट करेगा तो वो ये वाला फोर्स है जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ठीक है, ये वाला फोर्स है, ये जुपिटर तक जाता है. ये क्या करना चाहता है कि जुपिटर जो है सन को खींचना चाहता है अपने तरफ, ठीक है. अच्छा, दूसरा, जुपिटर भी सन जो है उसको खींचता है, सन जो है जुपिटर को भी खींचता है अपने तरफ, तो ये वाला फोर्स होगा, ठीक है, ये वाला जो फोर्स जा रहा है. मतलब दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे के ऊपर कुछ फोर्स अप्लाई करते हैं जिसके वजह से उनमें मूवमेंट होनी चाहिए, होती है, लेकिन ये मूवमेंट काफी स्लो होती है. मतलब ये फोर्स भी कैसा होगा, मतलब
वीक फोर्स होगा, क्योंकि फोर्स अगर स्ट्रांग होता है तो मूवमेंट फटाफट होती है, अगर फोर्स वीक है इसीलिए मूवमेंट जो है वो काफी कम होती है। आप अगर आपके फ्रेंड के साथ में बैठे हो, बेंच के ऊपर बैठे हो अगर साथ में, तो नो डाउट आपका फ्रेंड और आपके बीच में काफी डिस्टेंस है, तो आपके बीच में ग्रेविटी एग्जिस्ट नहीं करता, ऐसा नहीं, ग्रेविटी वहां पे भी एग्जिस्ट करता है। ग्रेविटेशनल फोर्स आप भी अपने फ्रेंड पे अप्लाई कर रहे हो और आपका फ्रेंड भी आपके ऊपर अप्लाई कर रहा है, लेकिन ये फोर्स की वजह से मूवमेंट इतनी जल्दी पॉसिबल में नहीं आता, वो एकदम से हमें समझ में नहीं आएगा, दिखेगा नहीं, समझ में आया। तो एग्जैक्टली अगर हम लोग देखेंगे तो यही कुछ केस आपके जुपिटर और सन के साथ में भी होता है। तो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन को जब उन्होंने, न्यूटन ने पर्पसली जब उनको प्रूव किया, तो उन्होंने देखा था कि ये जो फोर्स होता है, ठीक है, जो रिजल्टेंट फोर्स होता है, ये एफ और एफ नहीं, जो रिजल्टेंट फोर्स होता है, ये फोर्स एक्चुअली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है दोनों भी प्लैनेट्स के अपने अपने मासेस के प्रोडक्ट के बराबर। ठीक है, ये फोर्स जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, वो दो भी, जो भी पर्टिकुलर दो ऑब्जेक्ट है, बॉडीज है, प्लैनेट्स है, नथिंग बट कुछ भी हो सकता है, उन दोनों के मासेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है फोर्स। मतलब ये प्रोडक्ट का वैल्यू जितना ज्यादा आएगा उतना ज्यादा उनके बीच में ये फोर्स एग्जिस्ट करता है, ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है। दूसरा उन्होंने देखा कि ये जो फोर्स है, ठीक है, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट, दो ऑब्जेक्ट जो लिए उनके डिस्टेंस के स्क्वायर के लिए, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, जो भी उनका जो डिस्टेंस है आपस में, जो दो ऑब्जेक्ट के बीच का अपना अपना डिस्टेंस है, उस डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ये फोर्स। ठीक है, तो ये रिलेशन जो है, पहला वाला रिलेशन और ये दूसरा वाला रिलेशन, इसके थ्रू न्यूटन ने फिर लास्ट में अपना एक फाइनल, हम बोल सकते हैं, करके फॉर्मूला डिराइव कर लिया। दोनों भी फॉर्मूला जब देखे उन्होंने, इसको हम वन कंसिडर कर लेते हैं, इस इक्वेशन को हम इक्वेशन नंबर टू कंसिडर कर लेते हैं, इससे दोनों भी इक्वेशन को जब हम कंसिडर कर लेंगे तो हमें जो फॉर्मूला मिल जाती है वो मिल जाती है एफ, नीचे आप देख सकते हो जहां पे मैंने हाईलाइट किया उसे, एफ इज इक्वल्स टू जी। फिलहाल इसको रोकते हैं हम दो मिनट के लिए, क्या है ये भी मैं बताऊंगा, एम वन एम टू अपॉन डी स्क्वायर। डी स्क्वायर इज नथिंग बट द सेम आर विच आई एम टेकिंग ओवर, हम डी भी ले सकते हैं उसको, आर भी ले सकते हैं, डी इज नथिंग बट डिस्टेंस और आर भी वही डिस्टेंस ही होता है, आर सिर्फ रेडियस के लिए। अब इस जी की बात करते हैं, सी यहाँ पे प्रोपोर्शनैलिटी का सिंबल था, यहाँ पे भी प्रोपोर्शनैलिटी का सिंबल था, दोनों भी वन और टू इक्वेशन में, लेकिन इक्वल टू में जब हम उसको कन्वर्ट करते हैं, तो याद रखें जब भी हम किसी प्रोपोर्शन को इक्वेशन के टर्म्स में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं तो हमेशा कोई कॉन्स्टेंट आ जाता है, और यही ये कॉन्स्टेंट है, इसको हम ग्रेविटेशनल, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोलते हैं, और इसको कैपिटल जी से ही डिनोट करते हैं स्ट्रिक्टली। ठीक है, ये एक्चुअली में यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, ये एक ऐसा कांस्टेंट है जो एक्चुअली में फोर्स और ये सारे क्वांटिटीज को अगर हम डिवाइड कर देंगे तो मिलेगा। हम इधर ही फॉर्मूला बना सकते हैं उसका कि जी इज इक्वल्स टू एफ। ठीक है, जब ये पूरा टर्म इधर मल्टीप्लीकेशन में है तो यहाँ पे आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, F के नीचे आएगा तो डिवाइड, तो वही होता है यहाँ पे। इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि ये M1, ठीक है, M2, और ये जो आपका डिनोमिनेटर में D square है वो इधर डिवीजन में था, तो F के साथ में जाएगा तो मल्टीप्लाई, तो ये ऐसा हो जाता है C। तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाता है G का, ये जो ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट है, ये F into D square upon M1 into M2, उसके बाद जाके हमें ये G का वैल्यू मिलता है। ठीक है, तो दिस इज कॉल्ड एज, दिस इज कॉल्ड एज यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। पहली बार ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो थे वो हेनरी क्वेंडिश करके एक साइंटिस्ट थे, हेनरी क्वेंडिश ने ये चीज को पहली बार डिस्क्राइब किया था कि जी का वैल्यू कितना होगा, और वो जी का वैल्यू उन्होंने जब कैलकुलेट किया अपने एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू, तो इट वाज ऑफ अबाउट 6.67 × 10⁻¹⁻ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। ठीक है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर केजी स्क्वायर, ये आपके यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की यूनिट है, और वो हम यहाँ से इस फॉर्मूला से भी डिराइव कर सकते हैं अगर हम करने के लिए गए तो। लाइक फोर्स जो है वो न्यूटन में मेजर होता है, ठीक है, ठीक है, डिस्टेंस यहाँ पर है आपका, डिस्टेंस जो है उसको अगर हम लोग देखते हैं तो डिस्टेंस मीटर में आपको अब मेजर करेंगे तो ये हो जाएगा मीटर स्क्वायर अपॉन, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अगेन m1 और m2 जो कि एक्चुअली में क्या है, इट इज नथिंग बट मास, और अगर mks सिस्टम में हम देखेंगे तो ये हो जाएगा kg, m1 का भी kg और m2 का भी kg, तो ये हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर पर kg स्क्वायर, kg into kg क्या हो जाएगा kg स्क्वायर, तो ये हमारा
यहाँ पे यूनिट जो है वो मिल जाता है। पेपर में पूछा जाता है ब्लैंक के तौर पे या फिर एमसीक्यूज में करके कि इस कैपिटल जी का यूनिट क्या है, तो हम ऐसे कर कर उसको याद कर सकते हैं करके कि इसकी यूनिट न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर है। क्लियर। और उसका जो वैल्यू आता है वो कितना आता है, 6.673। तो उसका थर्ड फोर सिग्निफिकेंट फिगर्स में वैल्यू है। जब हम कैलकुलेशंस करेंगे चैप्टर के तो वो सिर्फ तीन ही सिग्निफिकेंट फिगर लिया जाता है और उसका वैल्यू हो जाता है 6.67 × 10⁻¹⁻ न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। ये वैल्यू काफी छोटी है। यू सी इसके ऊपर जो इंडाइसेस का पावर आता है वो नेगेटिव है। ठीक है, दिस इज -11, ये -11 है, नेगेटिव है। मतलब 0 पॉइंट के बाद 10 और जीरोस लगेंगे और फिर जाके कहीं पे 673 आएगा, आपका 6673 आएगा। 0.00000 करके लास्ट में 6673 आएगा। तो ये वैल्यू काफी छोटी है, इसीलिए कहा जाता है करके कि ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत ही वीकेस्ट फोर्स है क्योंकि वो इतना ज्यादा एक्टिवली काम नहीं करता, लेकिन वो यूनिवर्सल है। वीक है लेकिन यूनिवर्सल है, हर जगह एग्जिस्ट करता है। क्लियर हो गया। सो बाय दिस एक्सप्लेनेशन वी वुड बी एंडिंग विद दिस पर्टिकुलर सेशन ऑफ दिस चैप्टर। द कंटिन्यूएशन ऑफ दिस चैप्टर विल बी अपलोडेड डायरेक्टली वंस ये आपका लर्न हो जाता है, तो उसके बाद में ही आपका दूसरा भी सेशन इस चैप्टर का जो है वो अपलोड कर दिया जाएगा। यहाँ तक के लिए आपको जो भी पॉइंट्स याद रखने हैं वो ये है, मैं वापस से उन स्लाइड्स को आपको अभी शो करना स्टार्ट करता हूँ, यहाँ तक अगर सबके डाउट्स क्लियर हो जाते तो, कि हम लोगों ने क्या क्या सीखा। लेट्स रिवाइंड द थिंग्स। शुरू में हम लोगों ने देखा कि कौन कौन से समरीज हमारे जो चैप्टर के जो है हमारे लिए रिक्वायर्डफुल है, जिसमें आज हम लोगों ने जो कंप्लीट किया था वो था ग्रेविटेशन क्या है, हमने वो जाना। सर्कुलर मोशन सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है, हमने वो भी देखा। केपलर के जो लॉज है वो भी हमने देखे। ठीक है, केपलर के जो लॉज थे, ये तीन जो लॉ है वो क्या है वो भी हमने देखे। अब आगे जब न्यूटन यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो है हम फॉलो करेंगे, तो उससे पहले ये सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाने चाहिए, मतलब ये लर्न हो जाना चाहिए आप लोग को। ठीक है, कि सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है, सर्कुलर फोर्स क्या है, ग्रेविटेशन क्या होता है, केपलर के तीन लॉज कौन से हैं। ठीक है, तो ये सब चीज आप लोग को लर्न कर लेना है। इवन न्यूटन का लॉ भी मैंने आज, न्यूटन यूनिवर्सल लॉ जो है ग्रेविटेशन का, वो भी मैंने थोड़ा एक्सप्लेन किया है। तो उसका स्टेटमेंट सिंपल था, ठीक है, कि द फोर्स विच इज एक्टिंग ऑन टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, this force is directly proportional to the product of the masses and it is inversely proportional to the square of the distance between that two objects and therefore we can state that F is equals to G m1 into m2 upon r square which is nothing but the force which is gravitational force। ठीक है, तो इसका डेरिवेशन जो है वो चैप्टर के अंदर मुझे मालूम है करके कि वो आपको दिया गया है, तो हम नेक्स्ट सेशन में उसको डेरिवेशन को शो करेंगे। ठीक है, आपको उसको शो किया जाएगा डेरिवेशन करना कैसे, और ऐसे करके आपको ये तीन टॉपिक्स पूरी तरह से बाय हार्ट होने चाहिए। ठीक है, तो ये सब आपको था। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज था कि जब हमने ग्रेविटेशन चैप्टर को इंट्रोड्यूस किया था तो कुछ टर्म्स थे। ठीक है, फोर्स मोशन हो गया या फिर स्पीड क्या है, वेलोसिटी क्या है, एक्सेलरेशन क्या है, तीन मोशन के लॉज क्या थे आइजैक न्यूटन के द्वारा जो दिए गए थे। तो हम ये बोल सकते हैं करके कि न्यूटन के जो तीन लॉज है, नो डाउट ये काम यहाँ पे नहीं करेंगे चैप्टर में, उनका ज्यादा अगर हम देखेंगे तो यूज नहीं है, इनफैक्ट है भी नहीं, लेकिन ये याद रखना जरूरी है। फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है, बिकॉज फोर्स जब आता है एग्जिस्टेंस में तो सारे जो न्यूटन से रिलेटेड फिजिक्स है वो यहाँ पर आ जाती है। दिस इज एग्जैक्टली कॉल्ड एज न्यूटनियन फिजिक्स। तो ये सब चीज हमें लर्न करना ही पड़ेगा। तो यहाँ तक आपका जो है वीडियो यहाँ पर आपका एंड हो जाता है, सेशन एंड हो जाता है। होप यू वुड बी लाइकिंग इट। सो बी सेफ एंड डू मेक श्योर दैट आप करके कि अपने टाइम को प्रॉपरली यूटिलाइज करो। ओके, सी यू देन।